parents, students, and all the team leaders at respective centers. So very good morning to all of you. And I will send you some of the session details and some of the materials which I have taken from the experts to all of you. Today evening I will send some of the background materials. So dear friends, this is the first session in which I want to talk about the technologies for sustainable development. And when we talk about the technologies, particularly for the rural areas or for the country's development, then we have to talk about appropriate technologies, because technologies which are the need of the people, technology which is conducive to our atmospheric condition or climatic conditions. So technology as per the socio-economic condition of the people, and technology as per the technical needs of the people. So these technologies have been termed as appropriate technologies. In 1970, one person who came from England, he was a great economist, his name was E.F. Schumacher. He coined this concept first of all, because Mr. E.F. Schumacher, he was an economist and he was a chairman of the coal board for British India, and he realized the development process which has been adopted by the Western countries, particularly the European countries, is not suitable for the developing countries like India, Pakistan, Bangladesh and other developing countries. So he talked about, let us find out the technologies as per the people's need, as per the people's demand, and the technologies should be also suitable as per the climatic conditions of the India or other developing countries. So he termed as neither a bigger technology nor the smaller technology, or what we call the traditional technology which has been used by the people. So in between, he coined a word called appropriate technology. So these appropriate technologies need to be transferred in the rural areas for their development. So from that angle, this session will be devoted that what kind of technologies we need to transfer and what are the basic needs of the people in the rural areas. So from that angle, I will try to talk on few things. First of all, what do we mean by transfer of technology? Then appropriate technology. Then there is a concept of sustainable development that we'll try to understand what do we mean by sustainable development. Then there is a scheme of community development through polytechnic or community polytechnic scheme which was initiated by Ministry of HRD, Government of India, and we are also part of that. Then I will be talking about the 10 areas of interventions for sustainable development. What are these 10 areas? So the 10 areas will explore, and NITRE Chandigarh, what the NITRE Chandigarh is doing for the development of the people or trying to develop certain technologies in collaboration with various institutions. And lastly, we'll have a conclusion of this session. So let us begin. What do we mean by transfer of technology? Basically, when we got independence, so at that time we have two kind of model. Either we could have developed ourselves, for which the Gandhian model or some indigenous people's model was there, that let us become self-dependent on our own. That was one model. Second model, let us bring technologies from outside. So that was termed as transfer of technology. Means we try to bring technologies from outside. So we try to industrialize ourselves. Pandit Jawaharlal Nehru, our first Prime Minister, he visited several countries and he invited the technical experts from various countries, particularly from Russia, Czechoslovakia, Germany, and he developed a number of industries here. So the technologies were brought from these Western countries. On that basis, we tried to develop. So what happened? There was some success, but there was a major failure. We could not develop technologies as per the people's need, and many a time we brought big technologies which displaced the labor, means it could not provide the
job opportunities to our people. So rather than going for the mass production by few technologies, we should go for the production by mass. Means we should create such kind of technologies which can provide jobs to our people. So that was the context. In that context, the appropriate technology term was utilized. So the purpose of this transfer of technology was transfer the technologies relevant for the development, industrialization and human development, and technologies which have been developed in the laboratories of various institutions, it should go to the land. So that is the purpose. So why we need to transfer technologies? Our purpose is to increase the productivity of the people. Our purpose is to increase the economic condition or improve the economic condition of the people, and income growth should be there. And we have to improve the quality of life. So technologies are required for increasing the income and livelihood. Technologies are required for the improving quality of life of the people. So this is the two important purpose. That's why we, from the technical institutions, we try to talk about what kind of technology we can transfer for the development of the people. So as I told you just a minute before, that appropriate technology is the technology as per the needs of the local people, local environment, weather and day-to-day happenings. So if we bring a technology from Germany, suppose one of my friends was working at IIT Delhi on solar refrigeration. So technology which was brought from Germany, it did not work in our climatic condition here, because there is a heat, temperature is very high in our country. And second thing, that apparatus or the equipment which was brought from Germany, it was not manageable, means its parts were not available. There was some problems, some error came. So it was not replaced locally, so it could not be repaired. So the technology we brought, it could not fit to our conditions. And secondly, it was not repairable as well. So that's why many of such technologies which have been brought from outside, it failed here. Although we invested a lot of money, humne bahut sara paisa bhi kharch kiya, lekin bahut sari aisi machinery aur aisi technology jo thi, wo yahan aakar fail ho gayi. Kyunki climatic conditions alag the, yahan ke log alag the, hamare paas expertise bhi kam thi. दूसरी बात, इस कॉन्सेप्ट को जो उजागर करने वाले व्यक्ति थे उनका नाम था ईएफ सुमाकर. उन्होंने एक किताब लिखी, स्मॉल इज ब्यूटीफुल. तो इस किताब में इसी बात का जिक्र है कि यूरोपियन मॉडल के जो डेवलपमेंट का प्रोसेस है वो डेवलपिंग कंट्रीज में एज इट इज इसको नहीं लागू करना चाहिए, क्योंकि यहाँ के लोगों की जरूरतें बिल्कुल भिन्न हैं. तो ये ईएफ सुमाकर साहब म्यांमार, इंडिया और बहुत सारी जगहों पर इन्होंने विजिट किया, और वो इस बात से ताजुब थे कि यहाँ के लोगों की ज़रूरतें बहुत ही कम हैं, और ख़ासकर म्यांमार में तो बुद्धिस्ट लोगों से रहकर उनके साथ में काफ़ी प्रभावित हुए कि उनकी ज़रूरतें बिल्कुल कम थी, और ना तो उनमें कोई चहल पहल थी, ना उनमें कोई कोलाहल था. वो बोल बिल्कुल शांत तरीके से अपनी जीवन यापन करते थे. ये बात उनको बहुत भाई. और ईएफ सुमाकर साहब ने वाराणसी के गंगा के तट पर रहकर, वहाँ पर गांधी शोध संस्थान है, वहाँ पर रहकर इन्होंने एक ये रिसर्च किया और ये किताब वहाँ पर इन्होंने पूरी की. उस किताब का नाम है स्मॉल इज ब्यूटीफुल. सो यू कैन सी दैट पीपल हु आर कमिंग फ्रॉम आउटसाइड, दे गेट लॉट ऑफ इंस्पिरेशन, लॉट ऑफ नॉलेज फ्रॉम आवर सॉयल, एंड दैट्स व्हाई मेनी ऑफ द पीपल दे आर अट्रैक्टेड टू आवर पार्ट ऑफ द country, because we are the basically philosopher and we have a culture of life. So that's why he was also attracted. So technology means we have to develop the low cost because the people cannot afford. It should be based on the local materials. All my civil engineering students are there. So we have to work on the local materials so that it is low cost. Then we have to talk about the indigenous technology. If the indigenous technology is doing well, then we have to innovate something which can further improve the indigenous technology and it can sustain further. It can be locally maintained and sustained. Our purpose is that
we have to create something out of the local materials, out of the local expertise, so that it is locally maintained and it should be environment friendly. So the four civil engineers or many of the practitioners, they have a slogan called cost effective and environment friendly, that is known as CEEF. So cost effective and environment friendly technologies should be developed for the people. Now we let us gauge the development process in India. Hindustan mein vikas ki jo prakriya thi uske upar ek nazar dalte hain. Hindustan 1947 mein azad hua. 1950-51 mein hum logon ne development ke plans banane shuru kiye, 5 years plan banane shuru kiye. To pehle 10 saalon mein jo development thi uska focus kya tha? Socio-economic development, इकोनॉमिक ग्रोथ विद सोशल जस्टिस. प्लानिंग कमीशन का एक मेन ऑब्जेक्टिव यही होता था, इकोनॉमिक ग्रोथ विद सोशल जस्टिस, यानी कि आर्थिक विकास हो और वो विकास की प्रक्रिया का जो भागीदार बने सभी लोग बने, सोशल जस्टिस हो, सभी लोगों को उसका लाभ मिले, सभी लोग धीरे धीरे मुख्य धारा में शामिल हो जाए. ये मुख्य रूप से 50 और 60 के और इसी मुद्दे पर हम लोग काम करते रहे. 60 और 70 में जब हम लोगों ने हरित क्रांति भी लाने की कोशिश की तो इस हमारा मुख्य मुद्दा यही था, इकोनॉमिक ग्रोथ विद सोशल जस्टिस. 1980 तक ये एक प्रक्रिया इसी तरह से चलती रही और हमारे जितने भी डेवलपमेंट के प्लान होते थे वो उसमें टेक्नो इकोनॉमिक फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार करते थे. तो इस सभी का जो मुख्य मुद्दा था 1980 तक वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट विद सोशल जस्टिस, ये मुद्दा था. लेकिन 1980 और 90 के बाद इन्वायरमेंटल वर्ड्स आने लगे. ज्यों ज्यों इंडस्ट्रीज के पोल्यूशन बढ़े, ज्यों ज्यों पूरे विश्व में पोल्यूशन की मात्रा बढ़ती गई, फिर लोगों ने इस बात को ध्यान में रखा कि हमें जो काम करना है वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली होना चाहिए. उसके पहले पूरे विश्व को एक झटका लगा 1973 में, जब जो हमारे ऑयल कंट्रीज हैं उन्होंने तेल का दाम, पेट्रोल का दाम $3 प्रति बैरल से $9 सीधा 3 गुना बढ़ा दिया. इससे क्या हुआ कि पूरे यूरोप और पूरे अमेरिका की जो इकोनॉमी है ध्वस्त हो गई, मतलब वो बुरी तरह प्रभावित हुई. और उसमें रियलाइज हुआ कि ये जो फॉसिल फ्यूल है कितना खतरनाक है, कि अगर हम इस पर डिपेंडेंट रहेंगे तो हमारी समस्या और भी बढ़ती जाएगी. तो ये कुछ कारणों से लोगों ने फिर इन्वायरमेंटल सब पर्यावरण बचाव के ऊपर ध्यान देना शुरू किया. तो ये कुछ शिफ्ट हुआ है 80 से 90 के दशक में. और 80 के लेट 1987 में एक बात ये जहन में आ गई सभी लोगों के विश्व स्तर पर कि पूरे विश्व के लिए एक ही तरह की पॉलिसी होनी चाहिए, क्योंकि हमें पॉलिसी ऐसी बनानी चाहिए कि प्रकृति बचे, मदर अर्थ को बचाया जा सके. सो द कॉन्सेप्ट ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट वॉज ब्रॉट इन 1987. 1987 में जब मीटिंग हुई एक इंटरनेशनल लेवल की यूनाइटेड नेशन के अधीन, तो उस मीटिंग में डिसाइड किया गया कि हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए पूरे विश्व में काम करें, सारी कंट्रीज मिलजुल कर काम करें, तभी इस बात को हम लोग प्राप्त कर सकते हैं कि हमारी जो डेवलपमेंट होगी वो सस्टेनेबल होगी, अदरवाइज जो समस्याएं हैं उससे हम नहीं निजात पा सकते. बाद के दिनों में क्लाइमेट चेंज एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर पूरी कंट्रीज ऑल ओवर द वर्ल्ड द पीपल आर वर्किंग एंड climate change has become the buzzword, because due to the various interventions by the people, the climate is likely to change, or it is already we are experiencing some kind of change. So jalvayu parivartan ye mehsoos kiya ja raha hai sabhi logon ke dwara, aur is par zyada tar vishwa ke jitne vicharak hain, jitne bhi planners hain, iske upar kaam kar rahe hain. To sustainable development ki jo paribhasha banayi gayi 1987 mein, वो उसको बनाने वाले एक लीडर थे, उनका नाम था G.H. Brundtland. वो जो लीडर थे एक महिला थी, और G.H. Brundtland जो थी वो नॉर्वे की प्राइम मिनिस्टर थी. उन्होंने उनकी अध्यक्षता में ये डेफिनेशन बना कि व्हाट डू यू मीन बाय सस्टेनेबल डेवलपमेंट. तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट दैट मीट्स द नीड्स ऑफ द प्रेजेंट विदाउट कॉम्प्रोमाइजिंग द एबिलिटी ऑफ फ्यूचर जनरेशन टू मीट देयर ओन नीड्स. हम ऐसी विकास की प्रक्रिया अपनाएं जो कि वर्तमान पीढ़ी को उसके जरूरत की चीजों को मुहैया करे,
लेकिन ये मुहैया इस शर्त पे ना करे, इस तरीके से ना करे कि फ्यूचर में जो भावी पीढ़ियां हैं वो उससे प्रभावित हो। तो हमें ऐसा काम करना है जिससे कि हमारी धरती माता भी बची रहे, संरक्षण हो, और भावी पीढ़ियों के लिए हम लोग इतना बचा कर रखें ताकि वो लोग भी आसानी से जो जिंदगी हमने जिया है वो भी जी पाए। तो इसमें तीन बातें आती हैं कि डेवलपमेंट प्रोसेस विच इज जस्ट टू मदर अर्थ, कहने का मतलब प्रकृति के अनुकूल जो डेवलपमेंट प्रोसेस हो उसको अपनाइए। वी नीड टू फुलफिल द डिमांड्स ऑफ द प्रेजेंट जनरेशन, हम ये नहीं कह रहे कि आप फिर अपनी डिमांड को बहुत कम कर लीजिए, लेकिन आपको पर्याप्त मात्रा में आज की डिमांड्स भी पूरी होनी चाहिए, लेकिन ये डिमांड इस तरह से पूरी करें कि फ्यूचर के लोगों के लिए भी, भावी पीढ़ियों के लिए भी बचा के रखें। देयर शुड बी कंजर्व्स एनफ फॉर द फ्यूचर जनरेशन। तो ये तीन बातें इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट की परिभाषा से आई, और उसी के ऊपर पूरा विश्व काम कर रहा है, सारे एनजीओ काम कर रहे हैं, सारे लोग आजकल गवर्नमेंट मशीनरीज इसी के ऊपर काम करती है। So as I told you, the concept was introduced in 1987 and it was introduced and it is also known as G.H. Brundtland report, and this report is known as Our Common Future and How to Make Planet Habitable. Is report ka jo title tha, Our Common Future, How to Make Planet Habitable. So the United Nations World Commission on Environment and Development mein ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट की परिभाषा को तय किया गया। कमीशन के ऊपर जो मुख्य बिंदु थे जिसके ऊपर वो काम कर रहे हैं, कमीशन फोकस्ड ऑन इट्स अटेंशन इन द एरियाज ऑफ पॉपुलेशन, जनसंख्या, फूड सिक्योरिटी यानी कि खाद्य सुरक्षा, लॉस ऑफ स्पीसीज बायोडाइवर्सिटीज, लॉस ऑफ स्पीसीज एंड जेनेटिक रिसोर्सेज, एनर्जी, इंडस्ट्री एंड ह्यूमन सेटलमेंट्स। तो ये मुख्य मुद्दे विश्व स्तर पर यूनाइटेड नेशन के माध्यम से हम लोगों ने तय किए कि इन मुद्दों पर हमें काम करने की आवश्यकता है। पॉपुलेशन को हमें कम करना है, पॉपुलेशन को स्टेबलाइज करना है, उनको उनको पूरी तरह से खाद्य सुरक्षा प्राप्त कराना है, जो भी ये स्पीसीज हैं फ्लोरा और फौना हमारे जो जेनेटिक रिसोर्सेस हैं वो खत्म नहीं होने चाहिए, उनको बचा कर रखना है। रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर हम ज़्यादा से ज़्यादा काम करें, इंडस्ट्रीज को इस तरह से बनाए ताकि वो कम से कम पोल्यूशन पैदा करें, और जो भी ह्यूमन सेटलमेंट्स हों वो प्रकृति के अनुकूल ही उसको बनाया जाए। ये नहीं कि हमने जंगलों को काट कर वहां पर बस्तियां बसानी शुरू कर दी, हालांकि ये गलतियां हम कर रहे हैं। बहुत सारे हमारे जो खेत हैं वो प्राइवेट प्रॉपर्टी डीलर्स के द्वारा खरीद कर वहां पर हम लोग बिल्डिंग तैयार कर रहे हैं, तो ये एक हमारे लिए क्वेश्चन है, एक प्रश्न चिन्ह है। सो सी इज द लीडर नेम्ड एज जी एस ब्रुटलैंड, जिनकी अध्यक्षता में हम लोगों ने इसकी परिभाषा तय की, एंड सी वॉज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ नॉर्वे एंड MBBS डॉक्टर बाई प्रोफेशन। वो खुद ही एक डॉक्टर थी, तो काफ़ी सालों तक उन्होंने WHO में भी काम किया और कई अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में इन्होंने काम किया, और अपनी इन्होंने MBBS करने के बाद में इन्होंने पब्लिक हेल्थ में भी एक डिग्री प्राप्त की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से। तो इस तरीके से इनका जो डिवोशन था विश्व प्रकृति, विश्व पर्यावरण को बचाने के प्रति काफी अच्छा था। नाउ डियर फ्रेंड्स, लेट अस कम टू द पॉलिटेक्निक सिस्टम, एंड इन द मोस्ट ऑफ द गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस वी हैव अ सिस्टम दैट इज कॉल्ड एज कम्युनिटी पॉलिटेक्निक स्कीम। ये 1978-79 से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक स्कीम चलाई थी जो कि पॉलिटेक्निक जो संस्था है वो भी कुछ गाँव में काम करे, कुछ कम्युनिटी के डेवलपमेंट का काम करे। इसी स्कीम को 2009 में दोबारा चालू किया गया, और आज की तारीख में इस स्कीम को हम कम्युनिटी डेवलपमेंट थ्रू पॉलिटेक्निक यानी CDTP स्कीम के नाम से जानते हैं। ये मिनिस्ट्री ऑफ HRD गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने चलाती है, और इसके अंतर्गत हम एक संस्था को, जो गवर्नमेंट के जो संस्थाएँ हैं उसको लगभग 17 लाख प्रति साल एक ग्रांट देने का प्रावधान है। तो ये जो स्कीम थी 1978-79 में जो चलाई गई, इसका मुख्य जो इसके पीछे उद्देश्य था क्या था, टू एक्सटेंड द बेनिफिट्स ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी टू रूरल पुअर एंड वीकर सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी। साइंस एंड टेक्नोलॉजी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी का लाभ जो है गरीबों को और कमजोर तबके के लोगों को मिले,
इसी को ध्यान में रखते हुए यह स्कीम चलाई गई। इसके मुख्य रूप से पांच कंपोनेंट्स थे। नंबर एक, मैन पावर डेवलपमेंट और स्किल डेवलपमेंट। जो आज स्किल डेवलपमेंट मिशन की बात हो रही है, ये पॉलिटेक्निक के लोग 1978-79 से इन्होंने शुरू कर दिया था। तो स्किल डेवलपमेंट एक काम था जिसके अंतर्गत तरह तरह के स्किल्स हम लोग ट्रेन करते हैं लोगों को, ताकि उनको रोजगार मिले। दूसरा था कि ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजीज, गाँव में कुछ अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजीज का प्रचार प्रसार और उसका विस्तार करें। देन ये पॉलिटेक्निक के जो प्रिंसिपल और उनकी टीम होती थी, वो गाँव में कैंप लगाकर कुछ टेक्निकल सर्विसेज करते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। इससे गाँव के लोगों की जितनी भी टेक्निकल जो रिक्वायरमेंट है, उनकी इक्विपमेंट खराब है, उनकी मशीनरी खराब है, इसको फ्री ऑफ कॉस्ट जाकर वो लोग रिपेयर कर देते थे। तो साल में 2-3 कैंप अलग अलग गाँव में लगाना पड़ता था और अभी भी लगाते हैं लोग। इसके अलावा टेक्निकल सपोर्ट सर्विसेज, गाँव के लोगों को गाइड करते हैं कि कैसे घर बनाएं आप, लो कॉस्ट हाउस कैसे बनाएं, कैसे सैनिटेशन की व्यवस्था करें, इसके लिए गाइडेंस, या कोई बिजनेस शुरू करना है उसके लिए भी गाइडेंस। तो ये काम था टेक्निकल सपोर्ट एंड एडवाइस एंड डिसिमिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन। तो डिसिमिनेशन के लिए पॉलिटेक्निक के माध्यम बना, या तो बहुत सारे पैम्पलेट छपवा कर, या फिर इश्तेहार देकर, या टेलीविजन पर प्रिंसिपल का एक भाषण देकर ये इंफॉर्मेशन गाँव के लोगों तक पहुँचाना। तो इस नेटवर्क में लगभग 700 पॉलिटेक्निक अभी कुछ 2 साल पहले तक थे, लेकिन कुछ पॉलिटेक्निक को अभी हटा दिया गया है। 572 पॉलिटेक्निक आजकल इस काम में जुड़े हुए हैं, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मंशा है कि पहले इसको 1000 करेंगे और अगले 5 सालों में इसको कम से कम 3000 पॉलिटेक्निक्स में हम इसको बढ़ा देंगे। तो ये एक स्कीम हमारी ऑलरेडी चल रही है। जो भी हमारे पॉलिटेक्निक के लोग हैं, जैसे देहरादून और काशीपुर, तो ये लोग सब हम लोग हमारे से जुड़े हुए हैं इस काम के अंतर्गत। और एक पॉलिटेक्निक को टारगेट किया दिया गया कि वो 600 लोगों को ट्रेन करेंगे, और ये 600 लोगों को ग्रामीण लड़के और लड़कियों को ट्रेन करेंगे, और इसके अलावा 5 टेक्नोलॉजीज का प्रचार प्रसार गांव में करेंगे। आज की तारीख में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इनको 17 लाख की ग्रांट पर ईयर देती है, जो कि ट्रेनिंग कंपोनेंट है और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का लिए है। इसके अलावा कुछ नॉन रिकरिंग ग्रांट 10-20 लाख हर एक 5 साल में एक बार मिलता है। तो इस तरीके का एक मैकेनिज्म ऑलरेडी ऑपरेशनल है और ये बहुत हद तक कामयाब है। इसमें लगभग 30-35% जो भी छात्र छात्राएं जो भी ट्रेनिंग लेते हैं, वो या तो स्वरोजगार प्राप्त करते हैं या कोई ना कोई रोजगार उनको मिल जाता है। सो 30-35% का जो औसत है, बाकी किसी भी ट्रेनिंग प्रोग्राम से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, ये सबसे ज्यादा है। तो इस तरह की ट्रेनिंग प्रोग्राम से ये लोग करते हैं, वोकेशनल ट्रेनिंग जिसको कहते हैं, जैसे रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग, मोटर वाइंडिंग। ऐसे भी कुछ व्यक्ति हैं जो 40-50 हजार रुपए कमाने लगे, 6 महीने की ट्रेनिंग उन्होंने प्राप्त की, बाद में अपनी दुकान से वो 40-50 हजार रुपए कमाने लगे। कुछ एक हैं, लेकिन ज्यादातर तो लोग 5-6 हजार रुपए कमा लेते हैं मंथली और अपनी जीवन यापन कर सकते हैं। कुछ लड़कियों को हमने ट्रेडिशनल क्राफ्ट से इत्यादि में भी ट्रेनिंग दी, जैसे जम्मू एंड कश्मीर में वहाँ का क्राफ्ट बहुत ही मशहूर है। लखनऊ के पास में भी बहुत सारा काम होता है, जैसे चिकन का काम है या अलग तरह के हैंडीक्राफ्ट के काम है, तो इस काम में भी वहाँ की महिलाएं ट्रेंड होती हैं। और कंप्यूटर सिलाई कढ़ाई, इस तरह के कुछ ट्रेडिशनल कुछ मॉडर्न टेक्निक्स पे इनको वोकेशनल ट्रेनिंग देकर हम लोग इनको सक्षम बनाने की कोशिश करते हैं। तो ये तमाम तरह की वोकेशनल ट्रेनिंग जो इस पॉलिटेक्निक्स में जो पॉपुलर हैं, वो इस तरह से हैं: हाउस वायरिंग, मोटर वाइंडिंग, रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग, वेल्डिंग, फैब्रिकेशन, कंप्यूटर हार्डवेयर रिपेयर, टू व्हीलर, मोबाइल रिपेयर, टेलीफोन रिपेयर, VCD रिपेयर, वीडियोग्राफी एंड फोटोग्राफी, ऑफिस मैनेजमेंट। सो इस तरह की तमाम वोकेशनल ट्रेड्स जो हैं, इसके अंतर्गत बच्चे जो ट्रेनिंग प्राप्त करते हैं। लैब एंड पैथोलॉजिकल असिस्टेंट, आजकल बहुत सारे नर्सिंग होम्स में ये बच्चे ट्रेनिंग लेकर वहाँ पर काम करते हैं। पैच वर्क, फैब्रिक वर्क, स्क्रीन प्रिंटिंग, डाटा एंट्री ऑपरेटर। सो इस तमाम तरह के वोकेशनल ट्रेड्स हैं, जो कि लगभग 100 ऐसे वोकेशनल ट्रेड्स होंगे जिसमें कि लगभग 40 या 50 बहुत पॉपुलर है। तो इस ट्रेड्स में उनको वोकेशनल ट्रेनिंग देकर हम लोगों को स्वरोजगार के लिए प्रेरित करते हैं। इसमें से कुछ लोगों को गवर्नमेंट या किसी प्राइवेट संस्थाओं में जॉब्स भी मिल जाते हैं। तो कुछ इनिशिएटिव्स और भी लिए जा रहे हैं कि इसमें माना जा रहा है कि CDTP स्कीम को और मजबूत किया जाए और इनको ग्रांट डबल कर दिया जाए। अभी 34-17 लाख था, तो लगभग 34-35 लाख का ग्रांट इनको दिया जाए और ये ट्रेनिंग इतना उम्दा करें कि लोग ट्रेंड हो, तो फिर कहीं ना कहीं इनको जॉब मिले। सो स्किल डेवलपमेंट पे, जैसे कि आपने सुना होगा, हमारे
प्रधानमंत्री साहब और सारे जो देश के बड़े बड़े प्लानर्स हैं, स्किल डेवलपमेंट पे काफी जोर है इनका। तो इस दिशा में पॉलिटेक्निक सिस्टम और नाइटर किससे सभी पॉलिटेक्निक जुड़े हुए हैं। सो डियर फ्रेंड्स, नाउ आई विल टेल यू कि काफी शोध और समझ के बाद मैंने निष्कर्ष निकाला है कि हमारे पॉलिटेक्निक और इंजीनियरिंग कॉलेज के लोग 10 विषयों पर काम करें तो हम लोग कुछ योगदान दे सकते हैं। उसमें पहला जो एरिया है वो है रूरल सैनिटेशन, यानी स्वच्छता, ड्रिंकिंग वाटर। दूसरा विषय वाटर पोल्यूशन चेक, इसके ऊपर भी चर्चा आज करेंगे हम लोग। वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट, और वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट इसके लिए भी हमें काम करने की आवश्यकता है, अपार्ट फ्रॉम द स्मॉल स्मॉलर प्रोजेक्ट्स। देन सॉयल हेल्थ मैनेजमेंट, यानी मिट्टी जिस तरह से खराब हो रही है, केमिकल्स और फर्टिलाइजर्स बहुत ज्यादा डाले। हरियाणा और पंजाब की स्थिति बहुत ही दुखदाई है। यहाँ के लोगों ने पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर्स जरूरत से ज्यादा डाला, ये सोचकर कि ज्यादा उपज हम प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन उनकी मिट्टी धीरे धीरे खराब हो गई। एग्रीकल्चर के क्षेत्र में इंजीनियरिंग साइड से जो हम लोग कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं वो करें, और कुछ चीजें जो हैं कि जो नई चीजें लागू कर सकते हैं एग्रीकल्चर के क्षेत्र में। फॉरेस्ट्री एंड हर्बल प्रोडक्ट्स के ऊपर काफी काम हो रहा है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। रूरल हाउसिंग में हमारे जो सिविल इंजीनियर्स हैं, दे कैन फाइंड आउट द वेरियस मॉडल्स ऑफ लो कॉस्ट हाउसिंग। उनको कोशिश करना चाहिए कि गवर्नमेंट की कोई फंड लेकर वो आसपास ही कुछ मॉडल हाउसेस तैयार करें गरीब लोगों के लिए, जो कि स्थानीय मटेरियल्स के मदद से बना हो। रिन्यूएबल एनर्जी पे हमें काम करना पड़ेगा। और 10वां जो था वो डिजिटल इंडिया के अंतर्गत जो ICT का एप्लीकेशन है वो पूरे गांव तक पहुंचने वाला है, जिसके अंतर्गत आप और हम आज की तारीख में जुड़े हुए हैं इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग मोड से। तो ऐसी तकनीक गाँव में भी पहुंचेगी ऐसा मानना है। तो ये 10 क्षेत्र में अगर हम कंट्रीब्यूट करें तो वी कैन डेवलप आवर नेशन एज अ डेवलप्ड नेशन। सो दीज आर द 10 एरियाज वी आर गोइंग टू टॉक इन लिटिल डिटेल। उसके पहले हम बात करें इंटरवेंशंस की, उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि किसी भी एरिया में काम करने के लिए कुछ पैरामीटर्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। कल आपको डॉक्टर मेहरा साहब बोल रहे थे कि इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट EIA या सोशल इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट करते हैं, तो उसी को ध्यान में रखते हुए हमें कुछ मेजर जो पैरामीटर्स हैं उसको पहले ध्यान करते हैं कि कोई भी प्रोजेक्ट शुरू करें, कोई भी इंडस्ट्री लगाएं, कोई डेवलपमेंट का काम करें, उसमें ये पहले देखते हैं कि क्या ये मेरा काम सोशली एक्सेप्टेबल है, लोग इसको क्या मंजूर करेंगे। दूसरी बात, क्या इकोनॉमिकली फिजिबल है, क्या कि हम जितना पैसा खर्च कर रहे हैं उससे ज्यादा लाभ मिलेगा लोगों को, क्या टेक्निकली या प्रैक्टिकल है, या टेक्नोलॉजी इसकी सही है और जो हमने लैब में बनाया हुआ धरातल पे भी वैसा ही काम करेगा। तो टेक्निकली प्रैक्टिकल होना चाहिए, साउंड होना चाहिए। और चौथा पैरामीटर है कि इन्वायरमेंटली साउंड होना चाहिए, जो हमने काम किया उसमें प्रदूषण रहित हो तो ज्यादा बेहतर है, स्थानीय संसाधनों पर हो वो ज्यादा बेहतर है, रिन्यूएबल हो तो और भी बेहतर है। तो हमें इन्वायरमेंट फ्रेंडली बनाना है। और दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात है कि जो भी हम विकास की प्रक्रिया अपनाएं उसकी सस्टेनेबिलिटी चेक करें। ऐसा ना हो कि हमने बना दिया कोई ब्रिज और आने वाले अर्थक्वेक में वो अगले साल ही टूट गया, तो हमने उस बात का ध्यान ही नहीं रखा। तो हमें जो वल्नरेबिलिटी है जो उस एरियाज की, सो डिजास्टर रिस्क रिडक्शन को ध्यान में रखते हुए हमें ये टेक्नोलॉजी का तैयारी करना चाहिए कि हम जिस क्षेत्र में बना रहे हैं उसकी इन्वायरमेंटल कंडीशंस, उनके जियोलॉजिकल कंडीशंस को देखते हुए और पॉसिबल जो डिजास्टर्स हैं वहां पर संभावित हैं उससे बचाते हुए ये टेक्नोलॉजी को बनाना चाहिए। अब मैं इसमें कुछ उदाहरण दूंगा जहां पर हम लोगों ने कुछ गलतियां की। बहुत सारी टेक्नोलॉजी हमने बनाई और सोशली एक्सेप्टेबल नहीं थी, जैसे कि इंदिरा आवास योजना एक गवर्नमेंट की स्कीम थी। कई जगह पर ऐसे मकान बना दिए गए जहां पर लोग फिर रहने के लिए गए ही नहीं, क्योंकि उनके जरूरतों के हिसाब से वो मकान न तो डिजाइन किए गए थे ना बनाए गए थे। मान लीजिए वो लोग भेड़ बकरियां और पशुपालन करते हैं, तो उस मकान में कोई प्रोविजन ही नहीं दिया गया कि वो पशु अपने पशुपालन भी कर सकें साथ में। और कई जगह गांव के एक किनारे इन बिल्डिंग्स को खड़ा कर दिया गया और वो मॉन्यूमेंट्स हो गए और धीरे धीरे वो कोई वहां पर नहीं गया। तो इंदिरा आवास योजना बनाया तो दिया गवर्नमेंट ने, लेकिन लोगों की जरूरतों के हिसाब से नहीं बनाया। तो इसलिए सोशली कल्चरली एक्सेप्टेबिलिटी बहुत ही जरूरी है।
लोगों की जरूरत के हिसाब से उसको तैयार करें। अब एक एग्जाम्पल और दूंगा आपको ताकि आप इस बात को सही ढंग से समझें। 30 साल पहले टाटा ने सोचा, जमशेदपुर के नजदीक कुछ ट्राइब्स रहते थे, आदिवासी लोग रहते थे, वो दूर जंगल में रहते थे। वो एक बिरहोर ट्राइब जो कि जंगल के रिसोर्सेस पर ही पूरी तरह से निर्भर करते थे। तो टाटा के लोगों ने, ऑफिसर्स ने सोचा कि ये बहुत दुखी जीवन जी रहे हैं, जंगल में रहते हैं, और इनको क्यों ना अच्छे मकान बनाकर दे दिए जाएं। तो टाटा के लोगों ने उनको कुछ दिनों के बाद 100 मकान बनाए और वो रोड के नजदीक कहीं उसी जंगल के आसपास बना दिए। और कुछ दिनों के बाद सारे जितने भी बिरहोर लोग थे, लगभग 100 परिवार थे, उन 100 परिवारों को उधर से जंगल से ले आकर एंड उन घरों में रख दिया गया। तो 1-2 दिन तो रहे, फिर उनके जानवर भी थे, उनके पशु भी थे, तीसरे चौथे दिन सब छोड़कर वहां से भाग गए, वापस जंगल में चले गए। तो हमने सोचा ये विकास हो रही है, लेकिन वो लोगों को लगा कि यार हम जीवन यापन कैसे करेंगे जंगल में। उनकी सारी चीजें वहां पर नजदीक थी, उनके देवी देवता भी उसी जंगल में रहते थे। तो उन्होंने उस घर को छोड़कर वापस वो जंगल में चले गए। कहने का मतलब, व्हेन वी डिजाइन एनीथिंग, सो सोशल एंड कल्चरल एक्सेप्टेंस लेना पड़ेगा, तभी वो काम बनेगा, अदरवाइज वो प्रोजेक्ट फेल हो जाता है। अब मैं कुछ एग्जाम्पल आपको दूं। इकोनॉमिकली फिजिबल होना प्रोजेक्ट का जरूरी है कि हमने जितना कॉस्ट लगाया, मान लीजिए 1 लाख हमने खर्च किया, तो कम से कम 1,20,000 कुछ तो हम उत्पन्न करें उससे। तो हम कोशिश करेंगे जो 1 लाख हमने इन्वेस्ट किया वो जल्दी से जल्दी हमें प्राप्त हो जाए और फिर कुछ मुनाफा मिलने लगे। तो गांव के लोग इसीलिए ऐसा काम करते हैं, जैसे मान लीजिए 20,000 में उसने 10 बकरियां खरीद ली या 5 बकरियां खरीद ली, तो बकरियों में एक एप्रिसिएशन है, उसके बच्चे होंगे, उससे फिर आगे उसका इकोनॉमी बढ़ता जाएगा। लेकिन अगर हम कोई इन्वेस्टमेंट करें, जैसे डैम बनाते हैं, तो डैम में क्या होगा कि हम लाखों रुपए पहले खर्च करेंगे, 5 या 10 साल में वो प्रोजेक्ट तैयार होगा। तो एक हमने बहुत बड़ा खर्चा किया, उसका जेस्टेशन पीरियड भी बहुत लंबा होगा और फिर मुनाफा बहुत दिनों के बाद मिलेगा। तो गाँव के लोग ऐसे बड़े प्रोजेक्ट्स पर ज्यादा निर्भर नहीं करते हैं, कि उनको ऐसा एक प्रोजेक्ट चाहिए जो छोटे प्रोजेक्ट हों, स्थानीय हों और उससे उनको मुनाफा मिले। तो हमें ऐसे प्रोजेक्ट ही डिजाइन करने चाहिए जो कि कम समय में ज्यादा लाभ दे और लोगों की भलाई उसमें बढ़ सके। सो इकोनॉमिक फिजिबिलिटी हमें टेस्ट करना चाहिए कि हमारा जो प्रोजेक्ट है ये फिजिबल है या नहीं। फिर टेक्निकली प्रैक्टिकल होना चाहिए कि जो हमने टेक्नोलॉजी अपनाई है प्रोजेक्ट के लिए वो सही है या नहीं। अदरवाइज हमने लैब में यहाँ पर बहुत अच्छा कुछ रोबोट तैयार कर लिया और जाकर हमने किसी इंडस्ट्री में लगाया, वो वहां चला नहीं। तो इस तरीके से हमें जो भी काम करें फील्ड के मुताबिक उसको तैयार करें और वो टेक्निकली प्रैक्टिकल होना चाहिए। जैसे टेक्निकली प्रैक्टिकल का एक उदाहरण दें, 20-25 साल पहले मिनिस्ट्री ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी डिपार्टमेंट जो था, एमएनईएस डिपार्टमेंट कहलाता था, मिनिस्ट्री ऑफ नॉन कन्वेंशनल सोर्सेस ऑफ एनर्जी, एमएनईएस, एनर्जी सोर्सेस। तो उस डिपार्टमेंट ने क्या किया, पूरे देश में जगह जगह विंड मिल लगा दिए एक्सपेरिमेंट के तौर पर। सारे देश में जगह जगह विंड मिल लगा दिए गए और ये जो योजना थी सेंटर से, केंद्र से राज्य सरकार को आई, राज्य सरकार से डिस्ट्रिक्ट में आई और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ने जगह जगह ये विंड मिल खड़े कर दिए। बाद में पता चला कि इस पूरे हिंदुस्तान में ये विंड मिल लगाने के लिए पर्याप्त जो विंड वेलोसिटी चाहिए, मान लीजिए 60 से 70 या 100 किलोमीटर प्रति घंटे की जो रफ्तार की हवा चाहिए, वो इन सभी इलाकों में उपलब्ध नहीं है। वो केवल कोस्टल रीजन में उपलब्ध है जहां पर शाम और सुबह एक हवा बहती है जिससे वो विंड मिल चल पाएंगे। कहने का मतलब, हमने जो डिजाइन किया प्रोजेक्ट वो टेक्निकली साउंड नहीं थे, कि हमने उस टेक्निकल पैरामीटर्स को चेक नहीं किया। जैसे मान लीजिए हैंडपंप की टेक्नोलॉजी और उसको हमने पहाड़ों पर लगा दिया और वहां ग्राउंड वाटर है ही नहीं, तो ये टेक्नोलॉजी हमारी फेल हो जाएगी। तो हमें स्टडी करके ये टेक्निकली इसको साउंड बनाना है और इन्वायरमेंट फ्रेंडली करने की जरूरत है। इसके बारे में हमें सभी लोगों को पता है कि कैसे हम इन्वायरमेंट फ्रेंडली कर सकते हैं, और सबसे बड़ी बात है कि डिजास्टर्स को ये मैनेज करें, ऐसा ना बनाए कि हमने खर्चा कर दिया लाखों करोड़ों और डिजास्टर्स के पैरामीटर को बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। तो बिल्डिंग तो हमने बना दी पीडब्ल्यूडी की, बहुत ही अच्छी, लेकिन बाद में अर्थक्वेक में धस गई या कोई वहां पर प्रकोप आया, उसके
चलते बहुत ही जल्दी वो निकल गई। तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि DRR कंपोनेंट भी उसमें शामिल हो, और इसको सभी अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजीज के माध्यम से करें तो हमारा खर्चा कम होगा और लोगों को बेनिफिट ज्यादा होगा। देर इज अ प्रोवर्ब कॉल्ड थिंक ग्लोबली एक्ट लोकली। आप वसुधैव चिंतन तो करें पूरे विश्व का, लेकिन जब आप काम करेंगे तो वो लोकल लेवल पे ही करना है। तो लोकल लेवल पर आपको काम करना जरूरी है और साइट स्पेसिफिक सॉल्यूशंस मिलेंगे। कोई जरूरी नहीं है आपने जो किताबों में पढ़ा है वही उसी तरीके का कोई आपको सॉल्यूशन मिलेगा। साइट स्पेसिफिक सॉल्यूशंस आर डिफरेंट, वो आपको वही इनोवेट करना पड़ेगा। लोगों के साथ मिलके हो सकता है कि नई टेक्नोलॉजी आप बना दें। तो ये साइट स्पेसिफिक सॉल्यूशंस शुड बी फाउंड आउट, ये आपके जहन में होना चाहिए। बींग ए इंजीनियर यू शुड थिंक अबाउट दैट हाउ वी कैन डेवलप सर्टेन मैकेनिज्म, सर्टेन टेक्नोलॉजीज विच आर फिट टू आवर कंडीशंस। अब लेट अस टॉक अबाउट द 10 एरियाज विच वी आर थिंकिंग अबाउट। द वेरी फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट एरियाज विच हैज बीन टॉक्ड अबाउट ऑल द पीपल, स्वच्छ भारत अभियान भी हम चला रहे हैं, दैट वर्क्स ऑन रूरल सैनिटेशन, गांव में स्वच्छता आए। और उसके लिए पहला जो काम है, जो बर्तन धोते हैं या आप नहाते हैं, ऐसे पानी को हम लोग कहते हैं ग्रे वाटर। ग्रे वाटर वो पानी जो थोड़ा कम गंदा होता है। जो सीवेज का वाटर उसको कहते हैं ब्लैक वाटर। तो ग्रे वाटर के लिए गांव में हर एक घरों के सामने एक सोक पिट होना चाहिए, सोखता गड्ढा होना चाहिए वेस्ट वाटर के लिए। सो इसमें नहाने का पानी और बर्तन धोने का पानी इसमें डाला जा सकता है और ये रिसाइकल करके फिर ये जमीन में चला जाता है। नालियों में इसको नहीं बहाते या फिर स्ट्रीट पे नहीं छोड़ते ताकि उनकी सड़कें खराब हो जाएंगी। तो ये एक हम लोग डिस्पोजल सिस्टम बनाते हैं और ये लो कॉस्ट बनाते हैं ताकि लोग इसको कम लागत में इसको बना सकें। इसमें 1500 रुपये ज्यादा से ज्यादा खर्चा आता है और इसको हम लोग बना देते हैं। ये तरह तरह के मॉडल हैं। ये देखिए एक ये सिलिंड्रिकल मॉडल है जिसको 4 भागों में हमने डिवाइड कर दिया और इसमें हमने फिल्टर मीडियम का इस्तेमाल किया है। इसमें एक बड़े टुकड़े टुकड़े ईंट ईंट के लगाए गए हैं, फिर उससे थोड़े छोटे टुकड़े हैं और थर्ड थर्ड चैम्बर में थोड़ी सी आपको दिख रही है वो स्टोन चिप्स है, बजरी है। तो इसको कई तरीके से हम लोग बना सकते हैं। अगर ये मॉडल नहीं तो हम लोग सीधा गड्ढा करते हैं 4 फीट लगभग, उसमें रेत बजरी और ईंटों के टुकड़े भर देते हैं, क्रमशः अलग अलग तय लगा देते हैं और ये जो जो ग्रे वाटर है इसमें जाता है और इसमें साफ होता रहता है। इसी के और भी मॉडल है, इसको आप ईंटों से भी बना सकते हैं। एक में सेडिमेंटेशन टैंक का काम करता है, यानी कि जो मिट्टी राख और इत्यादि आदि उसमें ट्रैप हो जाती है। फिर इसमें हमने पहला फिल्टर किया, इसके साथ दूसरा फिल्टर बनाते हैं। तो ये एक सोक पिट बनाना बहुत ही आसान है, ये लोगों को बताया जाए ताकि हर एक घर में पानी सामने इकट्ठा ना हो। अगर गलियों में पानी इकट्ठा होगा तो उससे मॉस्किटोज और तरह तरह की कीट पतंग मतलब पैथोजेंस पैदा होंगे और वेक्टर डिजीजेस होने के खतरा होंगे, क्योंकि जो मॉस्किटोज पैदा होंगे वो बीमारी पैदा करेंगे। तो इसलिए इस पानी को हम लोग सेफली डिस्पोज ऑफ कर दें, पहली बात। दूसरा है, दूसरा सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है जो कि बीमारी का घर है, दैट इज डिस्पोजल ऑफ ह्यूमन वेस्ट, ह्यूमन एक्सक्रीटा। तो इसके लिए या तो हम सेप्टिक टैंक बनाएं या गांव में जो ज्यादातर हिंदुस्तान के गांव हैं उसमें टू पिट मॉडल बनाते हैं, टू पिट लैट्रिन टॉयलेट। जैसे ये उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में हमारे पास एक मॉडल है, इसको हम कहते हैं फेरो सीमेंट मॉडल। फेरो मतलब आयरन और सीमेंट यानी कि जो चिकन मेस है मुर्गा जाली, उसका इस्तेमाल करके उसकी री इन्फोर्समेंट करके ये स्ट्रक्चर तैयार करते हैं। इसमें हमने 4 और 1 5 पिलर इसमें अलग से कास्ट कर लिया और इसके सारे कंपोनेंट छोटे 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 कंपोनेंट अलग इसको पहले प्री कास्ट कर लेते हैं। तो प्री कास्ट करने से होता क्या होता है, 25 से 30% इसकी कॉस्ट कम हो जाती है। मान लीजिए हमें किसी किसी ब्लॉक में 1000 टॉयलेट लगाना है तो 1000 टॉयलेट का सारा कंपोनेंट हम एक जगह पर प्री कास्ट कर लेते हैं और प्री कास्ट करने के बाद इसको हम लोग गांव में जाके इंस्टॉल कर देते हैं। तो ये टेक्नोलॉजी फेरोसीमेंट की टेक्नोलॉजी हिमाचल प्रदेश में बहुत बहुत हमारे पॉलिटेक्निक के लोगों ने लगाया और हिमाचल प्रदेश सरकार ने इसको प्रमोट भी किया और ये अभी भी काफी अच्छी तरह से काम करती है। ईच एंड एवरी कंपोनेंट्स आर प्री फैब्रिकेटेड, सो कॉस्ट इज रिड्यूस्ड अबाउट 25 to 30%। आज की कॉस्ट इसकी 7000 रुपये होगी, पहले ये 4-5 हजार में बन जाया करता था। तो
तो 7,000 में आप एक अच्छा एक टॉयलेट बनाकर दे सकते हैं जो कि सालों चल सकता है, 20-25 साल इसको कुछ नहीं होने वाला। उसी तरह से दूसरा है कि आप जहां पर जगह कम है रह के सेप्टिक टैंक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें इस सेप्टिक टैंक को दो भागों में हम विभाजित कर देते हैं, जिसमें कि इसमें मेजर डाइजेशन हो जाता है और फिर डाइजेशन के बाद इस वेंट पाइप से कुछ गैसेस बाहर निकल जाती हैं और फिर ये क्रमशः 30 या 40 दिनों में पूरी तरह से डाइजेस्ट हो जाता है। कोई भी ये जो ह्यूमन एक्सक्रीटा को कम से कम 30 या 40 दिन का समय चाहिए जब ये पूरी तरह से बैक्टीरिया इनको कंज्यूम कर जाएंगे और ये कंपोस्ट में तब्दील हो जाएगा, तो उतना वक्त हम जरूर देते हैं। इसी इसी प्रोसेस पे, इसी टेक्नोलॉजी पे बायोगैस प्लांट्स भी काम करते हैं। बायोगैस प्लांट्स में गोबर और पानी आप बराबर मात्रा में मिलाकर घोल कर डालते हैं और 1 क्यूबिक मीटर बायोगैस उत्पन्न करने के लिए 25 किलो गोबर की जरूरत पड़ती है। 25 किलोग्राम गोबर से आप 1 क्यूबिक मीटर बायोगैस उत्पन्न कर सकते हैं। तो आमतौर पर एक फैमिली के लिए 4 से 6 क्यूबिक मीटर का हम लोग बायोगैस प्लांट बनवाते हैं और उसकी मदद से वो फैमिली सालों भर अपना इसका उपयोग कर सकती है। कुकिंग फ्यूल इनको मिल जाता है और थोड़ा अगर ज्यादा हो तो डीजल के साथ भी इसको मिक्स कर दिया जाए तो इसका डीजल पंप सेट भी चला सकते हैं। तो ये बायोगैस प्लांट्स गांवों के लिए बहुत ही उपयोगी टेक्नोलॉजी है। गुजरात, महाराष्ट्र और पंजाब के गांव में इस समय सक्सेस का काफी मिला है। पांडिचेरी में एक इंस्टीट्यूट भी है जहां पर इसमें काफी रिसर्च हुआ। इसके अलावा आपके साथ आने वाले कल के लेक्चर में डॉक्टर मीना कृष्णैया, सी इज कमिंग फ्रॉम CIA चंडीगढ़। ये जो IIT दिल्ली में इन्होंने रिसर्च किया है बायोगैस टेक्नोलॉजी के ऊपर, तो ये आपको विशेष चर्चा से बताएंगी कि आजकल ये बायोगैस जो है सिलेंडर में भर दिया जा सकता है और इससे गाड़ियां भी चलाई जा सकती हैं। तो IIT में कुछ एक्सपेरिमेंट ऐसे चलाए गए हैं कि बायोगैस से वहां पर एक टैक्सी चलाई जा रही है, एक व्हीकल चलाई जा रही है और कुछ और भी गाँव अलग जगहों के गौशाला हैं जहां पर उनका जो टेम्पो है इसी बायोगैस से चल रहा है। इसके ऊपर कल चर्चा हम लोग करेंगे। ये इस तरह का शौचालय बनाइए और साथ में बाथरूम भी क्रिएट कर लीजिए। सो 8-10 हज़ार में, 10-12 हज़ार में ये दोनों चीजें बना लीजिए। ऐसे गांव में हम लोग ऐसी चीज मॉडल बनाकर दे सकते हैं उनको। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि गांव के लोगों के माइंडसेट को कैसे चेंज किया जाए, वो कैसे उनको आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि वो अपनी धुन में है, अपनी लाइवलीहुड की खोज की धुन में दिन रात लगे रहते हैं। उनको ये समस्या समस्या ही नजर नहीं आती। तो इसके लिए आप महिलाओं से, पुरुषों से, खासकर महिलाओं से जब बात करेंगे तो धीरे धीरे ये बात समझ में आएगी। तो ये जो कार्यक्रम है जिसको कहते हैं इंफॉर्मेशन एजुकेशन एंड कम्युनिकेशन, लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाइए, उनको एजुकेट करिए एंड कम्युनिकेट करिए सही ढंग से ताकि लोग इसको अपनाएं। तो इसमें जन चेतना की जरूरत बहुत ज्यादा है। तो अवेयरनेस बढ़ाइए लोगों में ताकि शौचालय वो बनाए। तो आप आजकल दूरदर्शन पर एक इश्तेहार देखा करते होंगे जिसमें आपके एक फिल्म स्टार हैं और विद्या बालन, जो ये कहती हैं कि आप शौचालय बनाए, जहां सोच वहां शौचालय। तो उनका भी मकसद यही है कि हमारे जयराम नरेश साहब ने इसके ऊपर काफी काम किया, सोचा कि कुछ सैनिटेशन के ऊपर अच्छा काम किया जाए। तो अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये डिसीजन लिया है कि कम से कम 10,000 दो और बच्चे अच्छा टॉयलेट बनाकर उनको दो ताकि वो लोग उसका उपयोग कर सकें। तो अब पैसे में कोई कोताही नहीं की जाएगी और अच्छे टॉयलेट बनाने की मतलब परियोजना सभी जगह चालू की गई है और लोगों के पास एक अच्छा शौचालय सभी के पास होना चाहिए, ये हमारे प्रधानमंत्री और सारे विचारकों का मानना है। इसके अलावा गांव में अगली समस्या जो है वो लाइव स्टॉक वेस्ट या एग्रीकल्चर रेसिड्यूज है। पंजाब, हरियाणा और कुछ और वेस्टर्न यूपी में लोग क्या कर रहे हैं कि खेत में जब कटाई करते हैं उसके बाद जो रेसिड्यूज बचते हैं उसको जला देते हैं। तो जलाने से तरह की समस्याएं बढ़ रही हैं और सॉइल फर्टिलिटी पर उसका बुरा प्रभाव पड़ता है और उसके उसके अलावा आसपास में रेस्पिरेटरी डिजीजेज बढ़ जाते हैं। जब भी हार्वेस्टिंग सीजन होता है तो आसपास उसमें वातावरण जो है एयर पॉल्यूशन हो जाता है और उसमें रेस्पिरेटरी डिजीजेज बढ़ने की संभावना होती है। क्यों ना उनको हम सभी को रिसाइकल करके उसका कंपोस्ट तैयार करें या उसका कोई फ्यूल तैयार कर लें। तो इस विषय पे हमें काम करने की जरूरत है। तो कंपोस्टिंग टेक्निक्स के जरिए से ये एग्रीकल्चर लाइव स्टॉक वेस्ट को, गोबर को और खरपतवार को हम रिसाइकल करके उसका अच्छा कंपोस्ट बनाएं।
कुछ आपको टेक्नोलॉजी, आज जंगली साहब भी बताएंगे कि वो अपने जंगल में किस तरह से रिसाइकल करते हैं और कंपोस्ट तैयार करते हैं। बायोगैस प्लांट्स का इस्तेमाल करें, उसके जरिए भी काफ़ी हमारी सब मुसीबतें खत्म हो जाती हैं। केंचुए की मदद से हम लोग एक कंपोस्ट तैयार कर सकते हैं। ये जो केंचुए हैं बड़ी तेजी से कंपोस्ट तैयार करते हैं, इससे कोई बड़ा तंत्र ऐसा नहीं है जिससे कि जल्दी कंपोस्ट तैयार हो जाए, ये बड़े ही मददगार साबित होते हैं। इसके अलावा वेस्ट रिसाइकलिंग की और भी तकनीक है जो कि आपको समझना चाहिए। और अगर आपके पास ये जो एग्रीकल्चर रेसिड्यूज है, इसका अगर हम ब्रिकेट्स बना लें और उसको फिर बॉयलर में इस्तेमाल करें, तो वो भी एक एनर्जी फ्यूल की तरह काम कर सकता है, जिसके ऊपर भी कुछ लोग काम कर रहे हैं। तो ये कंपोस्ट, देखिए वर्मी कंपोस्ट का प्रचार प्रसार हमारे पॉलिटेक्निक के माध्यम से बहुत हुआ। ये गवर्नमेंट गर्ल्स पॉलिटेक्निक अल्मोड़ा का एक डेमोस्ट्रेशन यूनिट है, और वहाँ पर ये कंपोस्ट ये बनाते थे केंचुए से। तो इसमें प्रक्रिया ये है कि गोबर गोबर को तोड़ तोड़ कर 20-25 दिन पुराना गोबर ले लेते हैं, उसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालते हैं और 2 से 3 फीट ऊपर खड़ा कर लेते हैं, इसको ढेर बना लेते हैं और इसके ऊपर कुछ केंचुए छोड़ देते हैं। केंचुए कम से कम 4-5 किलो ये गोबर के साथ ही ये केंचुए पलते हैं, और ये केंचुए 40 से 50 दिनों में इस गोबर को, जो आपने कच्चा गोबर दिया 10-20 दिन पुराना, उस गोबर को ये खाकर एक कंपोस्ट तैयार कर देते हैं। तो ये कंपोस्ट जो चाय की पत्ती की दानी की तरह नजर आती है, तो आपको कभी ये देखने को मिले तो ये बड़ी ही पौष्टिक है पौधों के लिए, न्यूट्रिशस है, और इसका उपयोग काफी लोग आजकल जैविक खेती के लिए कर रहे हैं, जैविक खेती के लिए कर रहे हैं। उसी तरह से ये बायोगैस प्लांट है, इससे भी जो स्लरी निकल रही है, जो पचकर जो स्लरी निकलती है, उसका उपयोग भी आप लोग खेती के लिए, खासकर जैविक खेती के लिए कर सकते हैं। तो ये एक मॉडल है जो कि पॉलिटेक्निक ने काफी अपनाया। दूसरा अगर विषय लें कि वो है ड्रिंकिंग वाटर। ड्रिंकिंग वाटर के ऊपर कल राजस्थान के हमारे मित्र डॉक्टर एसपी मेहरा साहब ने काफी चर्चा की कि पानी कितनी जरूरत की चीज है, खासकर राजस्थान और उन इलाकों में ड्राई एरियाज में, और 2/3 हिंदुस्तान के इलाके हैं जो कि ड्रॉट प्रोन एरियाज है। तो सभी जगह पर हमें क्या करना पड़ेगा ड्रिंकिंग वाटर के लिए? या तो हम रेन वाटर हार्वेस्टिंग करें, उसको इकट्ठा करें और उसको पिए, जो कि राजस्थान के डेजर्ट इलाके में लोग करते हैं, या फिर हमारे पॉन्ड्स को कंजर्व करें और उसमें साफ पानी इकट्ठा करें, उसका भी इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं। तो ये एक रेन वाटर हार्वेस्टिंग एक इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है कि ड्रिंकिंग वाटर का जब भी हम सोचें तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग हमें करना ही पड़ेगा। दूसरी बात, जो पानी धीरे धीरे कंटामिनेटेड हो गया है, उसको टेस्ट करके ही पीना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि हम लोगों ने पानी पिया और बीमार पड़ गए। अभी 4 महीने पहले जुलाई के महीने में मैं कहीं गया, पटना शहर में, बहुत बड़ा शहर है, और वहां पर किसी जगह पर ठहरा और पानी पीने से मुझे टाइफाइड हो गया। टाइफाइड और जंडिस एक ऐसी बीमारी है जो कि दूषित पानी पीने से होता है। तो आप भी इससे प्रभावित होते होंगे समय समय पर। इतनी कॉमन डिजीज है, डायरिया तो कम से कम सभी लोगों को किसी ना किसी जीवन काल में होता ही होता है। तो ये जो समस्याएं हैं, पानी को टेस्ट बराबर करते रहें और फिर ही पिए, या नहीं तो कम से कम आपको कुछ भी नहीं पता है तो बॉयल करके पीजिए। बॉयल करके पिएंगे तो उससे क्या फायदा होगा कि जो बायोलॉजिकल कंटामिनेशन है वो कम हो जाएगा, या मर जाएंगे जीवाणु और आप कम बीमार पड़ेंगे। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक नियम बनाया है कि लगभग 70 लीटर पानी सभी को देंगे प्रति व्यक्ति। चंडीगढ़ जैसा शहर जो है, 300 लीटर प्रति व्यक्ति के हिसाब से इसकी प्लानिंग की जाती है। बड़े शहरों में ज्यादा पानी की जरूरत पड़ती है, लंदन जैसे शहरों में हो सकता है 500 लीटर प्रति व्यक्ति के हिसाब से हम प्लानिंग करते हैं, लेकिन गांव के लोगों को कम से कम 70 लीटर हमें पानी देना है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सोचा है, लेकिन इसके ऊपर काम अभी का है। पीने के पानी में, पेयजल में, 3 तरह की परेशानियां हो सकती हैं। कुछ फिजिकल इम्प्योरिटीज हो सकती है, कंटामिनेशन हो सकती है, मिट्टी हो सकते हैं उसमें, गंदगी हो सकती है, उसको कैसे दूर किया जाए। बायोलॉजिकल इन्फेस्टेशन यानी कि उसमें जीवाणु हो सकते हैं, पैथोजिन्स हो सकते हैं, बैक्टीरिया, वायरस, ये हो सकते हैं, या फिर कुछ क्रिमिया हो सकते हैं वर्म्स के, और या फिर केमिकल कंटामिनेशन है। तीनों की ट्रीटमेंट अलग अलग है। फिजिकल इम्प्योरिटीज के लिए आप आमतौर पर फिटकरी का इस्तेमाल करते हैं या फिर उसको छान लेते हैं, इससे फिजिकल इम्प्योरिटीज तो खत्म हो गई। बायोलॉजिकल इन्फेस्टेशन के लिए सीधा साधा तरीका है, आप इसको बॉयल करें, तभी वह जीवाणु मरेंगे, अदरवाइज और कोई आसान तरीका नहीं है।
जहां तक केमिकल कंटामिनेशन है, कुछ केमिकल कंटामिनेशन केवल फिल्टर करने से बात नहीं बनती, इसको हम लोग केमिकली प्रोसेस करेंगे तभी पानी वो साफ होगा, अदरवाइज हो ही नहीं सकता। जैसे फ्लोराइड है, आर्सेनिक है, या फिर कहीं यूरेनियम मिल रहा है, इसको हम लोग किसी न किसी तरह सिलेशन करना पड़ेगा, पानी को डिस्टिल करके, फिर उस पानी को प्राप्त करके, फिर उसमें नमक डालकर फिर पी सकते हैं। तो इस तरह के दो तीन समस्याएं हैं जिसके ऊपर हमें काम करने की जरूरत है। और आपको पता है 80 से 90% जो बीमारियां होती हैं ये पीने के पानी से होती हैं। तो मनुष्य सबसे ज्यादा प्रभावित है पीने के पानी से, अगर ये सही नहीं है तो बीमार वो ज्यादा से ज्यादा पड़ेगा। सो वाटर बॉर्न डिजीजेस एंड वेक्टर बॉर्न डिजीजेस, अगर गंदा पानी जहां इकट्ठा होगा उसमें मॉस्किटोज ब्रीड करेंगे, उसमें और भी दूसरे वेक्टर्स बॉर्न करेंगे और वो कैरी करेंगे डिजीजेस को। तो इन बातों को ध्यान में रखते हुए गांव में सबसे सीधा साधा तरीका है, जाकर फिजिकल इम्प्योरिटीज ही केवल है तो इस तरह का फिल्टर लगा दीजिए, इससे साफ हो जाएगा पानी, और इसको दो घड़े में इस्तेमाल करके इसका फिल्टर कर लीजिए। ये सबसे सीधा साधा तरीका है। अगर स्टोरेज करना हो तो फेरोसीमेंट की टंकी बना लीजिए। दिस फेरोसीमेंट टैंक कैन ऑल्सो भी यूजफुल फॉर 1000 लीटर, 5000 लीटर, इवन 10,000 लीटर के लिए पूरे गाँव में एक बड़ा फेरोसीमेंट का टैंक बनाया जा सकता है। सो एक आपकी स्टोरेज और इस तरह से सिंपल फिल्टर है, यह फिजिकल इंप्योरिटीज दूर करेगा। लेकिन अगर केमिकल इंप्योरिटीज को दूर करना है तो यू हैव टू गो फॉर डिस्टिलेशन। उसके लिए हमारे कुछ वैज्ञानिक प्रोफेसर पीके सेन हैं, आईआईटी दिल्ली में, उन्होंने एक मल्टी इफेक्ट डिस्टिलेशन यूनिट बनाया है, जिसका एक मॉडल हमारे पास आईआईटी दिल्ली का मॉडल एक नाइट्री चंडीगढ़ में भी है। इसके द्वारा हम लोग ब्रैकिश वाटर या खारे पानी को डिस्टिल करते हैं, एक बार करते हैं, दो बार करते हैं, तीन बार करते हैं, चौथे बार करते हैं और पांचवें बार इसको कलेक्ट करते हैं। क्रमशः 3-4 बार डिस्टिलेशन करने के उपरांत इस पानी को प्राप्त करते हैं तो हमें एक डिस्टिल वाटर मिलता है। ये पीने के लायक सीधा नहीं होता है कि इसमें मिनरल्स नहीं होते। तो आमतौर पर जितने भी आपके फिल्टर हैं, वो जो फिल्टर जो काम करते हैं उसमें कुछ आपके लाभदायक जो तत्व हैं, कैल्शियम आपको चाहिए, आपको कुछ सोडियम चाहिए, ऐसे एलिमेंट्स को भी एलिमिनेट कर देता है। इसलिए जो फिल्टर आप इस्तेमाल कर रहे हैं कुछ हद तक तो आपको सहायता करता है, लेकिन बहुत हद तक वो लाभदायक जो एलिमेंट्स हैं उसको भी खत्म करता है। तो आप पानी तो पी रहे हैं, लेकिन वो एक कहावत थी, वो पानी फोका पानी है। आपको सबसे पहले एक एक जोक सुनाते थे, जिस जोक सुनाता हूं जो कि बहुत इस्तेमाल में आता था। पंजाब और हरियाणा में एक टसल थी, पंजाब में लोग पंजाबी बोलते थे, हरियाणा में लोग हिंदी बोलते हैं। तो पंजाब और हरियाणा पहले एक ही प्रांत होता था, एक ही प्रदेश था, हिमाचल भी एक ही प्रदेश था। तो 66-67 में ये जंग छिड़ी कि हरियाणा को अलग कर दिया जाएगा, तो हरियाणा फिर अलग हो गया पंजाब से। तो पंजाब से जब हरियाणा अलग हो गया तो हरियाणा में बहुत सारे हमारे ऐसे लीडर्स थे, नेता थे, वो ये बात कहा करते थे कि पंजाब वाले बड़े ही बेईमान है, ये करते गलत है काम है। क्या करते हैं कि भाखड़ा नंगल जो बनाया है और वहां से जो पानी आ रहा है जो हिमाचल प्रदेश से, उस पानी से जितनी भी पानी से बिजली काट लेते हैं और बिजली काटने के बाद फोका पानी हमें सप्लाई कर देते हैं। तो ये जो कहावत थी पूरी प्रचलित थी हरियाणा में कि बिजली की तो मतलब पानी से तो सारी बिजली निकाल ली, सारी एनर्जी उसकी खत्म हो गई, और फोका पानी पूरे हरियाणा में सप्लाई करते तो इससे क्या खाक पैदावार होगी। तो आप ये समझ सकते हैं कई बार हमारी कहावतें किस तरह से गलत बन जाती। हालांकि ये इलॉजिकल है कि आप बिजली बनाएंगे तो उससे इसके सारे एलिमेंट्स तो नहीं खत्म होंगे, पानी उसके काम में आएगा। लेकिन हम जब ये डिस्टिल वाटर बना रहे हैं तो इसमें वाकई वो सारे एलिमेंट्स जो थे, मिनरल्स थे, वो सब खत्म हो जाते हैं। तो हमें इसके ऊपर सोचना है कि जब भी आप ऐसा पानी तैयार करें तो उसमें मिनरल्स भी मिलाया जाए, अन्यथा ये कामयाब नहीं है। ये रेन वाटर हार्वेस्टिंग आप किसी भी तरीके से करें, इसको आप टैंक बनाकर इकट्ठा कर लें और इसको ऊपर से ढक दें क्योंकि गर्मी में ये सारे उड़ जाएंगे, और इसको जगह जगह आप खेतों में अपने जगहों पर जिस जिस किसी इस्तेमाल के लिए इसको आप चाहते हैं, छत का पानी आप इकट्ठा करके इसका तरह तरह का इस्तेमाल कर सकते हैं। और आपके अगर कोई साधन नहीं है तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग करके उसको ग्राउंड वाटर रिचार्ज कर दीजिए, यानी कि जमीन में आपके पास अगर जगह है, ऐसी अगर जियोलॉजी उस तरह की है, खासकर प्लेन एरियाज में, वहां पर उसको आप लोग जमीन में इकट्ठा कर सकते हैं। ये भी उत्तराखंड के किसी पॉलिटेक्निक का ये आपका दृश्य दिखा रहा है।
तीसरा मुद्दा है वाटर पोल्यूशन, इससे कैसे हम बचें। सो वाटर पोल्यूशन के लिए हमें बहुत काम करने की आवश्यकता है। कल भी एक चर्चा हो रही थी कि हमारे पॉन्ड सारे गंदे हैं, हमारी नदियां गंदी हो रही हैं, तो इसके लिए हम क्या करें। नदियां जो गंदी हो रही हैं वो किस कारण से हो रही हैं, जो इंडस्ट्रीज हैं वहां पर एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट्स उन्होंने सही ढंग से नहीं लगाए, और जो पानी निकल रहा है उसको भी रिसाइकल करने का सही तरीका नहीं ढूंढा, और उस पानी को नदियों में बहा देते हैं। कई तो ऐसे इंडस्ट्रीज हैं जो कि बरसात का इंतजार करते हैं, जितने भी इन्फ्लुएंस उनके पास रहते हैं बरसात में फिर उसको बहा देते हैं, तो एक तरह से वो बुरी तरह घातक काम करते हैं, और ईटीपी प्लांट्स उनका सही ढंग से काम नहीं करता है। तो हमें ईटीपी प्लांट्स बहुत ही कारगर तरीके से उनको बनाना चाहिए, और जो लोग नहीं बनाते हैं और नहीं उसका प्रयोग करते हैं उन पर दंड लगाना चाहिए, और तरह तरह के उन पर हमें कोशिश करनी चाहिए कि ईटीपी प्लांट सही काम करें। ये देखिए कि एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट है, तो जैसे चमड़े उद्योग हैं, चमड़े का उद्योग का कोई कारखाना है, यानी कि लेदर इंडस्ट्री है, पल्प इंडस्ट्री है, केमिकल इंडस्ट्री है जहाँ पर दवाइयाँ बनती हैं, उन सबसे ज़्यादा एफ्लुएंट्स आता है। तो ऐसे इंडस्ट्रीज में ये एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट बहुत सही ढंग से बनाने चाहिए, और बार बार इसका निरीक्षण और इसकी सफाई होती रहनी चाहिए, तभी ये लोग और ये जो एफ्लुएंट छोड़ रहे हैं डायरेक्ट, इसको डायरेक्ट न छोड़कर किसी पेड़ पौधे में, ऐसे पौधे में लगा दिया जाए जहाँ से केवल हम लोग उसकी एनर्जी प्लांटेशन के लिए काम करें, उसको खाने के काम नहीं ला सकते, क्योंकि इसमें खेती नहीं हो सकती। कि खेती अगर केमिकल केमिकल सहित पानी से करेंगे तो वो कंटामिनेटेड खेती भी हो जाएगी। तो इसमें हम बगीचे लगा सकते हैं या जंगल लगा सकते हैं, इस पानी को उधर डाइवर्ट कर दिया जाए रेदर देन सेंडिंग टू द मेन रिवर। और गंगा किनारे प्लांट हैं तो उधर लगाकर उधर कुछ बड़े बड़े पेड़ लगा दिया जाए, जिससे कि हम लोग उसको खाने के काम नहीं, जलावन के काम ले सकते हैं या टिम्बर के काम ले सकते हैं, ऐसे पेड़ पौधे इसमें उपजाए जाएं। तो ये काम बड़ा, बहुत बड़ा काम है, तभी गंगा यमुना और दूसरी नदियां कुछ हद तक बचेंगी। ये एक महत्वपूर्ण काम है। गांव में जो पॉन्ड है उसको डेवलप करने के लिए तरह तरह के मेथड अपनाए जा रहे हैं, उसमें एक मेथड है डकवीड मेथड। एक तरह के प्लांट्स को पूरे तालाब में ग्रो कर दिया जाता है, वो ग्रीन प्लांट्स है, और धीरे धीरे ये ग्रीन प्लांट जो है, जो न्यूट्रिएंट्स यानी कि जो ऑर्गेनिक मैटर इस प्लांट के अंदर आ जाते हैं उस पर ये पनपते हैं, और धीरे धीरे प्लांट धीरे धीरे पॉन्ड को थोड़ा सा साफ करते हैं। तो ये डकवीड टेक्नोलॉजी है तो सही, लेकिन बहुत कारगर नहीं हुई साबित। पंजाब और कई जगहों पर इसका एक्सपेरिमेंट किया गया, लेकिन अभी भी इसमें कमजोरी है, ताकि ये सभी लोग इसको अपनाए नहीं है। पॉन्ड्स हमारे अभी भी गंदे हैं। नाइटर चंडीगढ़ ने एक एक्सपेरिमेंट किया कि यहाँ पर जो हमारा मेस है उसके पीछे जो भी बर्तन धोने का पानी था और कुछ नहाने धोने का पानी कुछ बाथरूम से, उन पानी को रिसाइकल करके उसको फिर प्रयोग में लाया जाए। तो हम लोगों ने एक फिल्ट्रेशन बेड्स मेथड का इस्तेमाल किया, तो इसमें कई टैंक बनाए और उस टैंक में गंदे पानी को बहने दिया, एक टैंक से दूसरे टैंक, दूसरे टैंक से तीसरे टैंक, और ये पानी में फिर स्लोप दे दी हमने थोड़ी सी, ताकि एक टैंक से दूसरे टैंक में जाए और दूसरे से तीसरे टैंक में जाए। और ये जो टैंक थे इसमें हमने फिल्टर मीडियम भर दिया। फिल्टर मीडियम क्या था, ब्रिक बैट्स या फिर स्टोन चिप्स, ऐसे फिल्टर मीडियम भर दिए। इसके अलावा एक पौधा लगाया, वो पौधा है कैना का, केली के फूल देखते हैं आप लोग जगह जगह, तो ऐसा हमने पौधा लगाया। और इस पौधे में एक खूबी है कि ये गंदगी जो है, जो पॉल्यूटेंट्स हैं उसको एक्सट्रैक्ट कर लेती है। तो इस पौधे का इस्तेमाल करके हम लोगों ने फिर रिसाइकल किया। इसी तरह का कुछ काम हमने एक पॉन्ड में किया, पंजाब के गांव में एक पॉन्ड में हमने किया, जहां पर इस तरह की, ये देखिए ये राफ्ट बने हुए हैं और राफ्ट के ऊपर फूल खिल रहे हैं। आपको ये ताजुब होगा कि ये तालाब में फूल खिल रहे हैं लेकिन इसमें मिट्टी कुछ भी नहीं है, बगैर मिट्टी के ये पौधे बहुत हरे हैं और बहुत ही स्वस्थ हैं। तो इनको जो न्यूट्रिएंट मिल रहा है, इसमें बहुत सारा सीवेज वाटर आ रहा था उससे वो जीवित हैं, और एक कई तरह के इससे फायदे हुए। जो इसमें बैक्टीरिया थे ये ज़्यादातर इस हैबिटेट के नज़दीक आ गए, और इधर का पानी बैक्टीरिया रहित हो गया, खासकर जो इकोलाई बैक्टीरिया है जो कि हमें इंडिकेटर मानते हैं। तो ये एक इसमें खूबी है इसके जड़ों में जो कि ये काम करता है। तो अभी थोड़ी देर में आपको दिखाएंगे कि ये पौधे किस तरह से कामयाब होते हैं। इसमें इसकी जो जड़ें हैं बहुत ही एक्सट्रैक्शन करती हैं, उसको कहते हैं राइजो फिल्ट्रेशन। तो उस माध्यम से काम करके ये न्यूट्रिएंट्स यानी कि पॉल्यूटेंट्स को एक्सट्रैक्ट कर लेती हैं। सो दिस मेथड इज नोन एज फाइटो रिमेडिएशन।
So one mechanical methods where the civil engineering process is there, where we are using some kind of filter like brick bats and stone chips, and second is plants. So both methods are applied together. तो इन दोनों मेथड के जरिए से गंदे पानी को साफ किया जा सकता है और ऐसे टैंक है जगह जगह बना दिया जाए जहां पर वो पानी का एंट्रेंस है, गंदा पानी जो तालाब में जहां मिल रहा है उससे पहले ये टैंक लगा दिए जाए ताकि अब जो पानी आए वो साफ होकर आए। तो ये काम हम लोग कुछ कर रहे हैं। अब एक एग्जाम्पल बताता हूँ, इस एग्जाम्पल से आप समझिएगा कि ये काम सही है या गलत, आप थोड़ी देर में बताइएगा। पंजाब के पास लुधियाना पॉलिटेक्निक को लोगों ने अप्रोच किया, वहां के पॉलिटेक्निक के जो हमारे प्रोजेक्ट ऑफिसर थे सरदार जोगा सिंह और कुछ टीम को बुलाया गया कि एक गांव में हमारी समस्या है। एक गांव था बिला, बिला विलेज में 90 लोग बाहर के मुल्कों में रहते हैं और ये बहुत ही प्रॉस्परस विलेज है और यहां पर पैसे की कोई कमी नहीं है। कमी थी तो बस एक ही कमी थी कि पूरे गाँव के बीच में एक बहुत बड़ा तालाब था, जोड़ था, और उस तालाब की स्थिति ऐसी थी कि पूरी का पूरा वो गंदा था, कंटामिनेटेड था। तो बाहर से या जो भी लोग यहाँ पर इसके दर्शनार्थी आते थे यहाँ गुरुद्वारे में, उनको एक स्मेल आती थी और लोग भी समय समय पर बीमार होते रहते, किसी को मलेरिया हो जाता था, किसी को डायरिया हो जाता था। तो एक पूरी तरह से ये बीमारी का घर था, एक पॉल्यूटेड पॉन्ड था। अब इस पॉल्यूटेड पॉन्ड में इन्होंने क्या सोचा और क्या किया ये जरा देखिए, इसके उस ऊपर डिस्कशन हम बाद में करें। इन्होंने सोचा इस बीमारी को हटाओ, इस पॉन्ड को उन्होंने सोचा कि इसको शिफ्ट कर दिया जाए। तो क्या किया कि इस पानी को पाइप के जरिए ड्रेन आउट करके एक दूसरे 3 किलोमीटर दूर जगह पर इसको पूरी तरह से ड्रेन आउट कर दिया। तो ये चारों तरफ से आपको ये पॉन्ड दिख रहा है अभी। इसके बाद इस पानी को 3 किलोमीटर दूर इन्होंने पाइप के जरिए और नालियों के जरिए 3 किलोमीटर दूर एक पंचायत के लैंड पे ले गए और वहां एक छोटा पॉन्ड बना दिया और इस पानी को डाइवर्ट कर दिया। और ये पूरा का पूरा जो गांव के बीच का जो पॉन्ड था इसको धीरे धीरे पूरे मिट्टी से भर दिए। इस गांव में 35-40 ट्रैक्टर थे, उसको 15-20 दिन के लिए सारे ट्रैक्टर लोगों ने इसी काम में लगा दिया और 1 महीने के अंदर 2 महीने के अंदर ये मिट्टी पूरी भर दी गई। आपको ये गुरुद्वारा नजर आ रहा है और यहाँ पर बाद में एक फुटबॉल ग्राउंड बना दिया गया। अब आप लोगों में से कुछ लोग इसको हो सकता है बहुत अच्छा माने क्योंकि एक फुटबॉल ग्राउंड बन गया यहाँ पर, ये विकास के एक अलग इंडिकेटर है कि अब बच्चे यहाँ पर खेलेंगे और स्वस्थ रहेंगे। लेकिन उस पॉन्ड का क्या हुआ उसके ऊपर चर्चा हम थोड़ी देर के बाद करेंगे, आपको प्रश्न करने का भी मौका देंगे। हम लोगों ने जो एक्सपेरिमेंट किया अपने मेस में गंदे पानी को साफ करने के लिए, सबसे पहले एक सेडिमेंटेशन टैंक बनाया था कि ज्यादातर जो भी गंदा पानी आ रहा है उसमें कोई अगर फिजिकल बड़े पार्टिकल्स हो तो इसमें अरेस्ट हो जाएं। अरेस्ट होने के बाद ये पानी पहले टैंक में जाए, फिर दूसरे टैंक में जाए, फिर तीसरे टैंक में जाए, और वो सारे टैंक को हमने क्या किया इस फिल्टर मीडियम से भर दिया, यानी ब्रिक बोल्डर्स, ब्रिक ब्लास्ट से इसको भर दिया। ये 50 सेंटीमीटर नीचे की तरफ भर दिया गया और ऊपर की तरफ लगभग 20 सेंटीमीटर हम लोगों ने स्टोन चिप्स डाल दिए और एक का इनलेट फिर दूसरे का आउटलेट इस तरह से आगे निकालते गए इस पानी को, इधर से इनलेट दिया, इधर आउटलेट दिया, फिर इधर से अगला इनलेट। तो इस तरह से 3 टैंक के द्वारा जरिए पास करा के फाइनली हम इसको साफ पानी यहाँ पर कलेक्ट कर रहे थे, जिसमें हमारी कोशिश थी कि यहाँ पर हम लोग मछली पालन कर सकते हैं। तो इसी तरह का सिस्टम हमें गांव में भी बनाना चाहिए ताकि हम इसको पानी को फिल्टर कर लें और इसको फिर इरिगेशन के काम में हम लोग ला सकते हैं। उसी एक्सपेरिमेंट में जो हमारा फिल्ट्रेशन टैंक था तो उसमें हमने एक्सपेरिमेंट सबसे पहले किया था कि इन पौधों को एक राफ्ट बनाने के साथ साथ, और इसको हमने यहाँ पर एक्सपेरिमेंट किया कि ये क्या काम कर पाएगा। तो ये फिल्ट्रेशन बेड हमने यहाँ तैयार किए थे और इसको वेटलैंड बोला जाता है, आर्टिफिशियल वेटलैंड, ये हमने तैयार करके चेक किया। महत्वपूर्ण बात ये थी कि जो काना की जो जड़ें थी ये लगभग 1 महीने में 9 इंच से 1 फुट या 1.5 फुट लगभग बड़ी हो गई और ये जड़ें जो हैं सफाई में काम कर रही थी। यही एक सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी का फायदा ये था। और आप में देखें कि इसमें जाली लगी हुई है, ये आमतौर पर ये जाली मिल जाती है, नर्सरी वाले रखते हैं, उस जाली में इसको बांध कर और उस जाली के बीच में हम लोगों ने क्या डाला है ये देखिए, और इसमें ये जड़े उगाई हैं। तो 2-3 महीने में ये जड़े काफी बड़ी हो जाती हैं और यही काम करती हैं जो सफाई का है। तो इस तरह से हमने लगभग 40 से 50 राफ्ट जो है एक गाँव में डाले
और ये राफ्ट हम लोगों ने यहीं तैयार किए थे, ये पीवीसी पाइप से ये राफ्ट तैयार किए गए हैं, इसके बीच में नारियल के ये रेसे भर दिए गए हैं जैसे आप देख रहे हैं। इन्हीं रेसों के ऊपर एक हमने जाली से इसको बांध दिया और बांधने के बाद में इसके ऊपर प्लांट्स लगा दिए। आप ये देखें प्लांट्स लेकर और ये सारे राफ्ट लेकर हम जा रहे हैं। बाद में इस राफ्ट के ऊपर थोड़ा सा छेद करके हमने इसी के ऊपर हमने प्लांट्स लगा दिए। आपने अभी देखा कि ये प्लांट्स इसके ऊपर लगा दिए गए हैं, ये जिस दिन हमने लगाया था उसी दिन का चित्र है। बाद में ये प्लांट्स की स्थिति बिल्कुल बदल गई, जो कि अभी दोबारा देख सकते हैं। इसके अलावा हम लोगों ने एक इनको एक बोट दिया, जो ये बोट था ये हम लोगों ने अपने खुद ही डिजाइन किया यहाँ पर। इसमें चार हमने प्लास्टिक की ये हॉलो ड्रम्स ले लिए, ये ड्रम्स को बाहर से इसको एयर टाइट कर दिया और इस हॉलो ड्रम के को चारों तरफ से हम लोगों ने एक फ्रेम में डाल दिया, और वो फ्रेम किस जगह का है, बांस का, और नट बोल्ट से इस सारे फ्रेम्स को कस दिए। ये एक पूरी तरह से नाव बन गया, और ये नाव जो था ये बोट, 5,000 इसमें खर्च आई। तो इस तरह का बोट हम बना सकते हैं जो कि लोग इस्तेमाल करेंगे, और ये डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए भी काम करेगा कि कोई अगर लोग बाढ़ में प्रभावित होते हैं तो दिस कैन बी यूज्ड। सो दिस काइंड ऑफ बोट वॉज ऑल्सो कंस्ट्रक्टेड, एंड अपार्ट फ्रॉम दैट एंड इन 2 to 3 ईयर पीरियड होल ऑफ द पॉन्ड वॉज ब्लॉसमिंग विथ दिस फ्लावर्स। तो ये गंदगी भी खत्म करने के लिए और सुंदरता भी बनाने के लिए ये पूरी तरह से हमने इसको कोशिश किया। ये एक्सपेरिमेंट एक गांव के अलावा दूसरे गांव में भी किया, और हमें और भी इस एक्सपेरिमेंट को करने की आवश्यकता है। अगला विषय है वाटरशेड मैनेजमेंट, जिसके ऊपर कल भी कुछ चर्चा हुई थी। जल, जंगल और जमीन और जन सहयोग से ये सारी चीजों को हम लोग बचा सकते हैं, इसको हम वाटरशेड मैनेजमेंट का नाम देते हैं। तो इसमें हमें काम काफी लोग काम कर रहे हैं पूरे देश में। उसमें एक व्यक्ति है, उनका नाम है राजेंद्र सिंह जी, जिन्होंने अलवर डिस्ट्रिक्ट में एक अच्छा काम किया है, जिससे कम से कम 2 या 3 नदियां जो हैं वो पुनर्जीवित हो गई हैं वहां पर। इन्होंने जंगल बचाया, वहां पर तरह तरह जोहड़ तैयार किए और उनमें चेक डैम बनाकर पानी को रोका। इस रोकने से कल आपने एक समस्या सुनी कि भरतपुर में अब पानी नहीं आता, क्योंकि इन्होंने कई जोहड़ बना दिए, चेक डैम बना दिए। और लेकिन वहां से इनको फायदा हुआ कि अलवर में जो नदियां बरसाती नदियां थी उसमें 8 से 10 महीने अब पानी रहता है, वो पेरिनियल बन गई। तो राजेंद्र सिंह जी, इनको वाटरमैन के नाम से जाना जाता है, ये सारी हमारी कमिटीज में होते हैं आजकल। गंगा मिशन एक्शन प्लान और बहुत सारे एक्शन प्लान में आपको दूरदर्शन और दूसरी पर नजर आएंगे आपको कई मीटिंग्स में। अब मैं आपको 3 एग्जाम्पल देना चाहता हूं, जिसमें आपको जमीन से जुड़े हुए लोगों की बात करते हैं। एक एग्जाम्पल था नॉर्फेल चेवांग, ये लेह लद्दाख के एरिया में काम करते हैं, इनको आइस मैन का दर्जा दिया गया है। इन्होंने कुछ काम किया कि वहां के जो लेक्स थे, आर्टिफिशियल जो ग्लेशियर्स थे, उसको बचाने के लिए इन्होंने प्रोटेक्शन का काम किया। तो ये एक सिविल इंजीनियर थे बाय प्रोफेशन, तो इन्होंने सिविल इंजीनियरिंग टेक्निक्स को अपनाकर जगह जगह बंट्स बनाए, जगह जगह क्रेट वेयर स्ट्रक्चर खड़े किए, ताकि जो ग्लेशियर्स है या पानी का जो फ्लो है वो एक तरफ रुक जाए और ग्लेशियर्स वहां जमा रहे। तो इस पर इन्होंने कुछ जगह पर काम किए और इनको काफी अवार्ड भी मिला और काफी नाम भी मिला। बीबीसी की एक टीम भी इनके ऊपर एक फिल्म बनाई इन्होंने आइसमैन के नाम से, और ये फिल्म जो है अभी भी उपलब्ध आपके नेट पर उपलब्ध है। सो लेह लद्दाख के रीजन में ये काफी अच्छा इन्होंने काम किया, और एक सेमिनार में हमने इनको चंडीगढ़ भी बुलाया था। दूसरे व्यक्ति जो है हमारे पास, एक साक्षात यहाँ पर आपके पास मौजूद हैं, श्री जगत सिंह जंगली जी। इन्होंने कोटमला, इनका विलेज है, गांव है रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में, इन्होंने पिछले 40 साल में, कहने कहने का मतलब 76-77 से ही ये लगे हुए हैं, और पिछले 40 सालों में इन्होंने एक मिक्स्ड फॉरेस्ट बनाया है। उस फॉरेस्ट में तरह तरह की वनस्पतियां, तरह तरह के पेड़ पौधे लगाकर उसको इस मिक्स्ड बना दिया है। तो इसमें इकोनॉमी और इकोलॉजी दोनों को ध्यान में रखते हुए इन्होंने काम किया है। तो आज की तारीख में एक मॉडल प्रोजेक्ट बन गया है, और आपको ये बता दूं कि ये जो इनका सक्सेस स्टोरी है, 8वीं कक्षा के पाठ्यक्रम में उत्तराखंड गवर्नमेंट ने, जो हाई स्कूल पाठ्यक्रम में जो है उसमें इन सक्सेस स्टोरी को शामिल किया गया है। और कल ही हमारे से एक चर्चा कर रहे थे जंगली साहब कि 2005 में एक बहुत बड़ा द्वंद हो गया, आईसीएआर का, एग्रीकल्चर काउंसिल का,
इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल जो होता है ICAR, इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च, वहाँ पे एक बहुत बड़ा सेमिनार था 2005 में, जो देश भर के बहुत सारे एग्रीकल्चर साइंटिस्ट आए हुए थे। और उस सेमिनार के दौरान इन्होंने भी अपनी बात रखी, एक प्रेजेंटेशन दी। तो उस प्रेजेंटेशन के दौरान एक बात उठी कि बेस्ट पेपर अवार्ड किसको दिया जाए। तो वहाँ पे बहुत बड़े बड़े बुजुर्ग साइंटिस्ट थे जो कि सीनियर साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये तय किया कि इस बार का जो अवार्ड है जंगली जी को दिया जाए। तो जंगली जी को जब देने की बात हुई तो कुछ जो साइंटिस्ट थे, उस अवार्ड का नाम था आर्यभट्ट अवार्ड। बाकी जो साइंटिस्ट थे वो कहती है कि ये तो वैज्ञानिकों का पुरस्कार है, ये किसान को कैसे दिया जा सकता है। उन्होंने एक मुद्दा छेड़ दिया और ये बात बहुत देर तक वहां पर चलती रही। एक दिन इसी पर डिस्कशन चलता रहा कि ये कुछ वैज्ञानिक जूरी जूरी मेंबर्स को लिख के दे दिए कि आप अगर ऐसा करेंगे तो हम इस पूरे सेशन का बहिष्कार करेंगे। तो जूरी मेंबर भी परेशान, कभी लोग इनकी मिन्नतें कर रहे हैं, लोग फिर वो परेशान हो गए सारे कि अब तो ये हमारा जो सेशन है वो खराब हो जाएगा, क्योंकि सारे साइंटिस्ट ने इसका बहिष्कार करने का प्लान बनाया। लेकिन खुदा न खास्ते जो सबसे जो सीनियर साइंटिस्ट जो चेयरमैन थे ICAR के, वो भी पहुंचे और उन्होंने इस बात को सुनी। बात सुनने के बाद में उन्होंने दूसरे दिन कहा कि अगर ये बात है और ये जूरी मेंबर ने जो डिसीजन लिया है उसको मैं समझना चाहूंगा कि क्या बात। और सारे साइंटिस्ट को वहां बुलाया तो उन्होंने बोला कि जंगली जी आप एक बार अपनी प्रेजेंटेशन ये दोबारा करो। तो सेमिनार का दूसरा दिन था जबकि वेलिडिक्शन होना था और एक बहुत बड़ा सेमिनार था, तो जंगली जी ने अपनी प्रेजेंटेशन दोबारा की। तो जो चेयरमैन थे हमारे ICAR के, कृष्णमूर्ति साहब, उन्होंने भी पाया कि जंगली जी का जो प्रेजेंटेशन है, जो काम है, वो किसी वैज्ञानिक से कम नहीं। उन्होंने भी जूरी मेंबर्स की बातों को सही ठहराते हुए बाद में इनको आर्यभट्ट अवार्ड भी दिया गया। तो इस बात से आपको ये पहचान मिलेगी कि एक वैज्ञानिक तबकों में भी अपनी पहचान इन्होंने अपने काम से बनाया है। तो ये जमीन से जुड़े व्यक्ति अगर कुछ करेंगे तो एक मॉडल जरूर तैयार होगा। तो इस मॉडल पे अभी चर्चा हम लोग करने वाले हैं थोड़ी देर में, ये आपको अपने भाषण में ये बताएंगे। इसके अलावा राजेंद्र सिंह के बारे में मैंने आपको थोड़ा बताया, तो अलवर डिस्ट्रिक्ट में ये दो तीन नदियों के पुनर्निर्माण या पुनर्जीवन के लिए इन्होंने काम किया। इनको रमन मैगसेसे अवार्ड 2002 में मिला और राष्ट्रपति महोदय भी इनके गाँव में जाकर इनके काम को सराहा गया। तो ये इनको ने काम अलवर डिस्ट्रिक्ट में किया और राजस्थान के कुछ अन्य भागों में भी ये काम करने की कोशिश करी। तो जंगली जी के बारे में अभी आप लोग सुनेंगे, ये इनका लेक्चर है। 1973-74 से इन्होंने काम शुरू इस विषय पर किया है और आज भी डटे हुए हैं। अगला मुद्दा है कि जो हमारे पहाड़ों में जो झरने हैं, स्ट्रीम्स हैं, चश्मे हैं, उसको भी बचाने की आवश्यकता है, क्योंकि ये पीने के सोर्स, पानी पीने के सोर्स पहाड़ों में, ये सूक्ष्म मतलब अच्छे सोर्स हैं और ये पानी भी इसका साफ होता है। हमें जरूरत है इन चश्मों को बचाने के लिए ताकि हम लोग इसको साफ सुथरा रखें और लोग इसको पीने के पानी का इस्तेमाल कर सकें। दूसरा, जहाँ पर पानी की उपलब्धता कम हो रही है, जहाँ पर हम शहरों में रहते हैं, बिल्डिंग्स के साथ में रेन वाटर हार्वेस्टिंग करने के साथ में ग्राउंड वाटर रिचार्ज इज अ मस्ट। आपको ये जानकर ताजुब होगा कि JNU जैसा जो इंस्टीट्यूशन है, उन्होंने अपने बरसात के सारी पानी को कलेक्ट करके वहां पर रिचार्ज सिस्टम तैयार किया है, तभी जाके वहां पर पानी उपलब्ध है। अदरवाइज एक समस्या थी कि पूरा JNU जो कैंपस था वो सूख रहा था। तो एक तरफ उनके पास थोड़ा सा जंगली एरिया है और धीरे धीरे से इन्होंने पानी का संरक्षण किया पूरे कैंपस में। इसी तरह अब भी आप अपने कैंपस में, घरों में पानी को संरक्षित करके उसको ग्राउंड वाटर में रिचार्ज करके उसको मतलब नीचे रख सकते हैं और जब समय पर जरूरत होगी तो आपके काम आएगा और कम से कम वाटर टेबल आपका नीचे नहीं जाएगा। तो इस पॉइंट ऑफ से आपको काम करने की आवश्यकता है रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए। इसमें सिंपल मेथड है, टेक्नोलॉजी कोई बड़ी नहीं है। आपने छत का पानी एक जगह इकट्ठा किया किसी भी तरीके से, या तो स्लोप ऐसा रखा, पानी रेन वाटर जहां से निकल रहा है उसको आपने फिल्टर किया। फिल्टर के लिए आपने ब्रिक बैट्स या फिर कोयला, इस तरह की चीजों का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर एक सिंपल फिल्टर लगा दीजिए और इसको फिर रिचार्ज कर लीजिए, ये आप टैंक में कर लीजिए। पहाड़ों में जो लोग हैं वो टैंक में करेंगे और जो मैदानी इलाकों के लोग हैं वो इसको ग्राउंड में, ग्राउंड वाटर में रिचार्ज कर सकते हैं। तो ये काम करने की आवश्यकता है और जो भी बिल्डिंग्स आजकल बन रही हैं इसी तरीके से बनाई जा रही हैं।
अगला जो प्रोजेक्ट है वो है सॉयल हेल्थ मैनेजमेंट। इसमें हमारे संस्थान काफी काम कर रही है और लोगों से मिलकर हम लोग इस विषय पर काम कर रहे हैं कि वर्मी कंपोस्ट या बायो फर्टिलाइजर या माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के मैनेजमेंट के जरिए गांव में जो हम लोगों ने गलतियां की हैं, केमिकल फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का ज्यादा इस्तेमाल किया है, उसको धीरे धीरे रिवर्स किया जाए और तरह तरह की मेथड से अच्छे कंपोस्ट और बायो फर्टिलाइजर्स तैयार करके लोगों तक दिया जाए। तो ये विषय थोड़ा सा इंटरेस्ट का है, सभी लोग इसमें नहीं आ सकते, आप इंजीनियरिंग के। ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए सबसे जो उसकी मुख्य बात है कि एक डेयरी फार्म का होना, कि डेयरी से जो वेस्ट निकलेगा उसी से ऑर्गेनिक फार्मिंग की शुरुआत होती है। जो गोबर निकलता है उससे हम लोग कंपोस्ट तैयार करते हैं, इससे जो दूध मिला वो हमारे काम आ जाता है, और ये जो गोबर है इससे हम लोग बायोगैस प्लांट भी चला लेते हैं। तो इससे जो स्लरी मिली और ये कंपोस्ट मिला, ये दोनों ही हमारे लिए इनपुट है, एक तरह से नेचुरल मैन्योर है। इस मैन्योर का इस्तेमाल हम लोग जैविक खेती के लिए करते हैं। तो हमारे कई फार्मर्स हैं आजकल बहुत सारी चीजें उगा रहे हैं, इस पर काम कर रहे हैं। उत्तराखंड गवर्नमेंट भी इस पर काफी काम कर रही है। अगला विषय है जो हाउसिंग का, जो कि खासकर हमारे सिविल इंजीनियर्स विद्यार्थी हैं, जो टीचर्स हैं, हाउ वी कैन डेवलप लो कॉस्ट एनर्जी एफिशियंट हाउसेस, कम से कम एनर्जी लागत वाले और लो कॉस्ट ऐसे बिल्डिंग्स को हमें बनाने की कोशिश करनी चाहिए। फेरो सीमेंट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स के लिए, छोटे छोटे कंपोनेंट्स के लिए। फेरो सीमेंट का आप चाहें तो एक टेबल बना सकते हैं, एक सीटिंग चेयर बना सकते हैं, कई तरह के मॉडल आप तैयार कर सकते हैं, डिजाइन कर सकते हैं। हॉलो ब्लॉक्स बनाकर आप बिल्डिंग की प्रक्रिया को आप ही तेज कर सकते हैं। प्री फैब्रिकेटेड पैनल्स भी बनाकर आप लोग वॉलिंग या रूफिंग के लिए उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मड एंड थैच रूफ, जो मिट्टी के मकान थे और थैच रूफ को थोड़ा सा इम्प्रूव करके थैच रूफ को ऐसा बनाया जाए कि 20-25 साल आराम से वो चल जाए, उसके लिए हमने क्या करते हैं, जो थैच होता है फूस के छप्पर, उस छप्पर के ऊपर एक एप्लीकेशन कर देते हैं फेरो सीमेंट का। एक मुर्गा जाली लगाकर पहले थोड़ा मिट्टी लगाते हैं, मिट्टी से उसको सैंपल कर लेते हैं, इसके ऊपर मुर्गा जाली लगाते हैं, मुर्गा जाली के ऊपर आधे इंच या 1 इंच की एक लेयर डाल देते हैं सीमेंट की, और इस तरीके से एक हम थैच ऐसा तैयार करते हैं जो कि थैच प्रूफ होता है, उसमें पानी और आग से भी वो बच सके। तो ऐसे मड एंड थैच रूफ के ऊपर हम लोग काम कर सकते हैं, या फिर बैम्बू एंड वुडन हाउसेस, खासकर पहाड़ी इलाकों में जहाँ पर हमारे पास जंगली लकड़ियाँ उपलब्ध हैं उसको हम लोग इस्तेमाल करें। ये देखिए फेरो सीमेंट की जो टेक्नोलॉजी है इस तरह से काम करती है। ये सारे कंपोनेंट्स, इसके पिलर्स, इसके छोटे छोटे कंपोनेंट्स अलग कास्ट करने के बाद में ये जो हम 5 पिलर खड़ा करते हैं उसी के बीच में ये कंपोनेंट एक के ऊपर एक फंसा दिया जाता है। तो ये कंपोनेंट्स फंसाकर इसको फिर स्ट्रक्चर तैयार कर लिया जाता है। जो आपने पहले देखा था फेरो सीमेंट का स्ट्रक्चर, वो इन्हीं पिलर्स पर खड़े थे, 5 पिलर्स इस तरह के, और ऐसे ऐसे छोटे कंपोनेंट्स, जो ये कंपोनेंट्स बन रहे हैं इसी कंपोनेंट्स के साथ उसको जोड़ दिया गया था। ये हॉलो ब्लॉक बनाने की मशीन है जो कि एक साथ 3 बना सकती है, 4 बना सकती है। तो एक जो हॉलो ब्लॉक है वो कम से कम 2 ईंटों के बराबर या 3 ईंटों के बराबर स्पेस लेती है, और ये लगभग 4 ईंटों के बराबर भी एक हो सकती है। तो इतनी ईंटें बच जाएगी, आपकी कंस्ट्रक्शन जल्दी हो सकती है। ये थैच रूफ जो बता रहा था उसको हमने एक पॉलिटेक्निक में बनवाया वहां पे, और ये थैच रूफ के ऊपर हमने फेरो सीमेंट की एप्लीकेशन कर दी। तो ये लो कॉस्ट मेथड अपनाने की आवश्यकता है। एग्रीकल्चर में हमारे लोग कई तरह से काम कर सकते हैं। वी कैन डिजाइन अ फूड ग्रेन स्टोरेज बीन्स, फ्रूट्स वेजिटेबल वन फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स तैयार कर सकते हैं, या फिर डेयरी फार्मिंग को कुछ प्रोत्साहित कर सकते हैं, या मिक्स्ड फार्मिंग को प्रोत्साहित कर सकते हैं। इसमें हम लोग एज ए इंजीनियर ज़्यादा काम नहीं कर सकते, लेकिन हम कुछ मैकेनिकल डिवाइसेस या एग्रो प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज को बढ़ावा दे सकते हैं। पिछले दिनों एक फार्मर के पास गया तो मुझे एक मॉडल नजर आया। एक फार्मर था, उसने क्या किया है, सबसे पहले उन्होंने 60 ऐसी गाय रखी, एक गौशाला है उनका डेयरी फार्म, इससे जो गोबर निकल रहा है उससे एक बायोगैस प्लांट चलाते हैं, इससे जो स्लरी बायोगैस की स्लरी निकल रही है उसको इसे पॉन्ड में डाल देते हैं, इसमें मछलियां पनपती है, ये मछलियां पनपती हैं, इसके साथ जो खाने का जो कुछ चीज बचे पिगरी में इस्तेमाल कर दिया, इसको भी खाना खिलाते हैं। इस तरह से कोई भी अवशेष, कोई भी वेस्ट नहीं तैयार होता, ये सारे का वेस्ट जो है एक दूसरे से रिसाइकल होकर दूसरी साइकिल में चला जाता है।
कहने का मत वेस्ट ऑफ वन वन पर्टिकुलर प्रोजेक्ट बिकम्स द रिसोर्स ऑफ अनदर प्रोजेक्ट. तो हमें ऐसा ही कुछ काम करना है विच शुड बी इकोनॉमिकली बेनिफिशियल. अब कई प्रोजेक्ट इन्होंने चला दिए, अब इकोनॉमिकली ये बेनिफिशियल प्रोजेक्ट बन गए और इकोलॉजिकली साउंड बन गए. सो इस तरह के मिक्स्ड फार्मिंग करने की आवश्यकता है गांव में, जिसमें कि वो तरह तरह का काम एक ही जगह पर करें और इसको एक दूसरे से इंटीग्रेट कर दें. दिस विल बी टर्म्ड एज इंटीग्रेटेड और मिक्स्ड फार्मिंग विच इज इकोनॉमिकली वायबल एंड इकोलॉजिकली साउंड. तो हमें ऐसे प्रोजेक्ट तैयार करने की आवश्यकता है. उसी तरह से आजकल इस क्षेत्र में काफी काम हो रहा है, हर्बल प्रोडक्ट्स का बोलबाला है. आप बाबा रामदेव जी की सक्सेस स्टोरी देख सकते हैं, ऑल काइंड ऑफ प्रोडक्ट्स ही हैज प्रोड्यूस्ड. सिमिलरली अदर पीपल आर ऑल्सो कमिंग अप इन द हर्बल एंड मेडिसिनल प्लांट्स प्रोडक्शन एंड प्रोडक्शन. इसी में बी कीपिंग का भी काम करते हैं, तो इस तरह से मधुमक्खी पालन करके शहद उत्पादन करते हैं और ये भी बहुत बेनिफिशियल जॉब है. ये बक्से में मक्खियों को पालते हैं और समय समय पर ऐसे स्थानों पर ले जाते हैं जहाँ पर मक्खियों के लिए फूल उपलब्ध हो. जैसे सरसों के खेत से बहुत सारे ये शहद तैयार कर सकते हैं. तो आमतौर पर ये देखेंगे जो बक्से हैं ये माइग्रेट कर दिए जाते हैं जाड़े के दिनों में, आगरा मथुरा भरतपुर ऐसे इलाकों में ये बक्से लेकर हमारे पंजाब के फार्मर्स जो हैं वहाँ पहुँच जाते हैं और बक्सों को वहाँ रख देते हैं और मक्खियाँ उससे शहद तैयार करती हैं. तो ये शहद बनाने का कार्यक्रम भी अच्छा हो सकता है. ये गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कानपुर में एक हमने ट्रेनिंग कराई थी, उसके अंतर्गत ये चित्र है. अब इसी तरह से यमुनानगर के पॉलिटेक्निक का एक चित्र है. तो ऐसे कुछ पॉलिटेक्निक में भी लोगों ने इसके ऊपर काम किया. एक हमारे फार्मर हैं, उनका नाम है हरजिंदर सिंह शेरगिल. इन्होंने 5 बक्से से ये कार्यक्रम शुरू किया था. आज इनके पास 500 बक्से हैं मधुमक्खियों के और इनका टर्नओवर लगभग 6 लाख रुपए है. और इसी पैसे से इन्होंने एक अच्छा मकान बनाया. इनकी एक बेटी ऑस्ट्रेलिया में आज सेटल है, वो वहाँ पर टीचर बन गई है और एक बेटा यहाँ पर लोकली इस मधुमक्खी के काम को देखता है. तो ही इज अ सक्सेसफुल फार्मर आउट ऑफ दिस हनी कल्टीवेशन और बी कीपिंग. तो इस तरह के काम भी काफी लोग कर रहे हैं. फिर नर्सरी रेजिंग का काम आपके पहाड़ों में और सभी जगह इसकी ज़रूरत है. ये काम आप लोग भी करा सकते हैं. इसके अलावा आपने देखा होगा कि आजकल एक तुलसी की चाय मिलती है, उसको ऑर्गेनिक इंडिया लिमिटेड लखनऊ की एक कंपनी है, लखनऊ में इसका हेड ऑफिस है. और आपको ये जानकर ताज्जुब होगा, इस कंपनी के जो हेड हैं जिन्होंने इसको शुरुआत दिया, इज़राइल के 2 व्यक्ति हैं. एक का नाम भारत मित्र है, दूसरे का नाम है भवानी ले. इन्होंने नाम बदल लिया है. एक्चुअली ये इज़राइल से 2 व्यक्ति हैं, यहाँ पर कुछ स्पिरिचुअल स्टडीज़ के लिए यहाँ पर आए थे, आध्यात्मिक अध्ययन के लिए, और यहीं पर कुछ उन्होंने सोचा कि कुछ काम किया जाए. तो पहले बनारस और इलाहाबाद में काफ़ी दिन रहे और बाद में इन्होंने आजमगढ़ के डिस्ट्रिक्ट में 500 किसानों के साथ मिलकर यह तुलसी की खेती करते हैं. कुछ दिन पहले इनकी कंपनी के कुछ लोग जंगली जी के फार्म पे आए थे कि हिमालयन टी के नाम से, हिमालयन तुलसी चाय के नाम से कुछ नया प्रोडक्ट तैयार करना चाहते थे. तो ये एक एक एग्जाम्पल है कि हमारी जो तुलसी है वो कितनी कीमती है, जो कि हमारे घर में हमारे पास है. और हम धीरे धीरे जो तुलसी का काढ़ा बना के पीते थे और हम स्वस्थ रहते थे, हमने उसको भूल गया और अब हम आजकल मेडिसिन अलग लेना पड़ता है हमें. इसी तरह से एनर्जी के क्षेत्र में हम जितना काम करें वो कम है, जितने बायो एनर्जी रिन्यूएबल सोर्सेस हैं. तो इसके ऊपर मुख्य रूप से हम लोग गाँव में स्मोकलेस चूल्हा इस तरह से बनवा के उनको बताते हैं, ट्रेनिंग भी देते हैं. इसके अलावा जो घराट है हमारे, इसको भी रिवाइव करने की कोशिश हमारे पॉलिटेक्निक के कुछ लोगों ने की. श्री आरपी गुप्ता साहब जो उत्तराखंड के आपके सचिव हैं, वो जब थल नदी पॉलिटेक्निक में थे तो उन्होंने एक मॉडल बनाया था घराट का और उस घराट को चलाकर वो यूज करते थे. लेकिन भी ट्रेडिशनली कुछ जगहों पर ये घराट इस्तेमाल होता है. और खास बात यह होती है कि जो इससे पिसा हुआ मक्की है या गेहूं है वो थोड़ा मोटा होता है और थोड़ा स्वादिष्ट होता है, क्योंकि ये जलता नहीं है. इसलिए मक्की का आटा जो घराट का आटा होता है वो काफी थोड़ा महंगा बिकता है और इसकी कीमत ज्यादा होती है. तो ये सिस्टम पर कुछ हमारे विद्यार्थी काम कर रहे हैं. इसके अलावा सोलर टेक्नोलॉजी को जितना उपयोग करें उतना कम है, इस पे प्रचार प्रसार में कुछ कमी रही है, इस पे काम करने की ज्यादा आवश्यकता है. और जो 10वां क्षेत्र है जिसको मैं बोल रहा था डिजिटल इंडिया का क्षेत्र, इसमें भी काफी आपको काम करने की आवश्यकता है. इसमें बहुत सारी संभावनाएं हैं.
डिजिटल इंडिया के नाम पर विलेज रिसोर्स सेंटर हर एक गांव में बनना है, और उस विलेज रिसोर्स सेंटर में सारी सुविधाएं होंगी जो आपके या चंडीगढ़ के ई संपर्क केंद्र में होती है। आप यहां पर चंडीगढ़ में कम से कम 10 से 15 ई संपर्क केंद्र बनाए गए हैं, जहां पर आप बिजली का, टेलीफोन का सारा बिल जमा कर सकते हैं, वहां से कोई सर्टिफिकेट निकालना हो वो भी निकाल सकते हैं। इसी तरह का माध्यम हमारे जो प्लानर्स हैं वो गाँव के लिए सोच रहे हैं, ताकि आपको कहीं दूर जाने की जरूरत ना पड़े। ये प्रोजेक्ट जो टेलीमेडिसिन का, जो हमारे पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल कलाम साहब ने शुरुआत की थी 2007-08 में, उस समय का ये चित्र है। तो टेलीमेडिसिन के जरिए आप गांव में बैठे एम्स के डॉक्टर और बड़े बड़े डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। आप अपनी रिपोर्ट इधर से प्रेषित करिए, अपना सारा एक्सरे प्रेषित करिए, दूसरी तरफ से आपको जवाब मिलेगा। इस काम के लिए नाइटर ने भी कुछ इसमें काम किया है। एक प्रोजेक्ट हमने आईआईटी दिल्ली और एस्टन यूनिवर्सिटी यूके, उनके साथ मिलकर हमने ये फाइटो रिमेडिएशन का काम किया। दूसरा प्रोजेक्ट हमारा डीएसटी से स्पॉन्सर्ड था, इको लिटरेसी लिटरेसी एंड सैनिटेशन के नाम से। ये दो प्रोजेक्ट का मैं संक्षेप में कुछ आपको ब्यौरा देता हूँ। एक प्रोजेक्ट के अंतर्गत जो आईआईटी दिल्ली प्रोजेक्ट में था, उसमें हम लोगों ने इस अपने कैंपस में एक बायोगैस प्लांट बनाया। हमारे पास एक और उस बायोगैस प्लांट को हमने कई दिनों तक इंस्टीट्यूट कैंटीन में चलाया, और उसका गैस जो इस्तेमाल होता था, तो एक हमारे पास में एक अबंडेंट जगह थी जहां पर बिल्डिंग मटेरियल्स ये सब फेंके हुए थे, हमने उसको साफ करके वहां पर एक बायोगैस प्लांट तैयार किया। और 2010 में ये स्थिति, जून में ऐसी स्थिति थी जो इसमें स्थिति में हमें को मिला था। फिर हम लोगों ने इसमें कोशिश करके क्या किया, एक पूरा ऑर्गेनिक फार्म डेवलप कर दिया। तो दिसंबर 2010 यानी 6 महीने के बाद ये पूरी तरह से फार्म में डेवलप हो गया, और अभी भी ये फार्म चल रहा है। और उसमें हम लोगों ने अभी गुजरात के किसान हैं जिन्होंने एक एक्सपेरिमेंट लगाया हुआ है, आने वाले फरवरी में एक सेमिनार है यहाँ पर, तो उस एक्सपेरिमेंट को हम लोग कर रहे हैं। तो ये फार्म हमारा तैयार हो गया, इसको हम लोगों ने ऑर्गेनिक फार्म नाम दिया है। समय समय पर हम लोगों ने कई चीज़ें इसमें फसलें उगाई हैं, और इस पर हम लोग रिसर्च कर रहे हैं। मुख्य रूप से आपके लिए डेमोस्ट्रेशन फार्म है, सो ये नाइटर्स ऑर्गेनिक फार्म के नाम से जब भी आप चंडीगढ़ आएंगे नाइटर में, तो ये फार्म आपको देखने को मिलेगा। इसका जो इकोनॉमिक्स है बायोगैस प्लांट का बहुत अच्छा है। अब मान लीजिए 30,000 आपने खर्चा किया, तो साल डेढ़ साल में ये आपको वापस दे देगा, क्योंकि जो आप गैस की जो कीमत बढ़ गई, 1,000 से 1,500 रुपए के सिलेंडर हो जाएंगे, तो उस हिसाब से जो आपको बायोगैस मिल रहा है वो सालों भर मिलेगा, और आपको सिलेंडर खरीदने की कोई जरूरत नहीं। तो इस तरीके से आपने जो इन्वेस्ट किया 30,000 रुपया, वो डेढ़ साल में आपको प्राप्त हो जाएगा वापस। दूसरा प्रोजेक्ट हमने डीएसटी का प्रोजेक्ट लिया, दैट वाज नेम्ड एज इको वाटर लिटरेसी एंड सैनिटेशन कैंपेन। ये हम लोग गांव में जाकर कर रहे हैं। तो इसमें क्या कर रहे हैं देखिए, ये आप अगर देखें, आपके यूपी के जॉइंट डायरेक्टर साहब एसएस राम जी हैं। ये मेरठ में हमने पहला एक्सपेरिमेंट किया, जहां पर वहां के कलेक्टर, वहां के जो तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे अभिषेक जी, वो साथ में थे, और हम लोगों ने एक बहुत बड़ा कैंप लगाया गांव में जाकर। और उस गांव में उस कैंप के जरिए हम लोगों ने सैनिटेशन की टेक्नोलॉजीज का प्रचार प्रसार किया, और लोगों के साथ उसी कैंप में कुछ लोगों को मिलाकर कुछ टेक्नोलॉजी को हम लोगों ने वहां पर दिखाया, डेमोस्ट्रेट किया। डेमोस्ट्रेट करने का मतलब हम लोगों ने बनाकर दिखाया, ऐसे नहीं जैसे चूल्हे बनाए गए, इसमें कम से कम 20-25 महिलाएं और लड़कियां इनको ट्रेनिंग दिया गया, और ऐसे चूल्हे लगभग 10 से 15 तैयार करा दिए गए 2 से 3 दिनों में। उसी तरह से कुछ सोक पिट बनाकर बताया गया कि लोग इसको देखें और फिर करें। एक जगह पर हम जब कैंप लगा रहे थे, तो वहां के प्राथमिक विद्यालय की सिचुएशन क्या है, आप बोल रहे हैं ना स्वच्छ भारत अभियान, तो प्राथमिक विद्यालयों में शौचालय तो बना है, लेकिन वो लॉक रहता है, या तो उसकी सफाई नहीं होती है और गंदगी रहती है। वहां भी प्राइमरी स्कूल के शौचालय बंद थे, और जो हमारे टीचर्स थे वो कहीं बाहर जाया करते थे, तो मुझे ये देखकर बहुत ही दुख हुआ। फिर हम लोगों ने उसकी सफाई कराई, और लोकल जो वहां पर ग्राम प्रधान एक महिलाएं थी, उनके माध्यम से ये साफ सफाई कराई गई, और वहां के लोगों को इसके लिए जोड़ दिया गया। ये इस तरह का काम हम लोग प्रचार प्रसार का और टेक्नोलॉजी डेमोंस्ट्रेशन का करते हैं। कई बार हमारे पॉलिटेक्निक के छात्र भी जो एनएसएस के अंतर्गत काम करते हैं, वो नालियों की साफ सफाई और गाँव की साफ सफाई में शरीक हो जाते हैं। आमतौर पर जो टॉयलेट के नाम पर इस तरह का स्ट्रक्चर उत्तर प्रदेश में कई जगह, हम यहाँ पर थे कि पूरे देश में एक इंद्रधनुषीय क्रांति लाने की आवश्यकता है, जिसमें तरह तरह की
जो हमारे एक्टिविटी हैं, तरह तरह के जो काम हैं, सभी को जोड़ दिया जाए। इसको हम कह सकते हैं ग्राम केंद्रित, ग्राम केंद्रित इंद्रधनुषीय क्रांति, जिसमें हर एक रंग शामिल हो। जैविक हरित क्रांति आए, श्वेत क्रांति या व्हाइट रिवोल्यूशन, जिसको कि गुजरात में हम लोगों ने ज्यादा देखा। जैविक हरित क्रांति को तो हमने पंजाब हरियाणा में देखा, लेकिन अगर जैविक करें तो पूरे प्रदेश में, पूरे देश में इसको लागू करें। येलो रिवोल्यूशन की ज्यादा से ज्यादा जरूरत है कि खाद्य तेल हमें चाहिए। स्वीट रिवोल्यूशन भी चाहिए ताकि हमको शहद ज्यादा से ज्यादा मिले। ये बहुत ही अच्छा एक लाभदायक पोषक तत्व है। कोस्टल रीजन में हम लोग येलो रिवोल्यूशन के बजाय यहाँ पर ब्लू रिवोल्यूशन, नीली क्रांति के ऊपर काम कर सकते हैं। और जो जैव विविधता है, जो हमारे इकोसिस्टम है, हैबिटेट्स है, जहां जहां पर अच्छे हैबिटेट्स बचे हैं, उन सभी को बचाना है, हमारे फ्लोरा एंड फौना को बचाना है। तो ये एक हमारे पास बड़ी जिम्मेवारी है, जिसके लिए हमें काम करने की आवश्यकता है। तो हमारा काम बहुत ही बड़ा है, इसके लिए हम काम करें। और अंत में, जितने भी हमारे पॉलिटेक्निक्स और इंजीनियरिंग कॉलेज के टीचर्स एंड स्टूडेंट्स हैं, व्हाट वी नीड टू डू, आवर स्लोगन शुड बी लेट अस ट्रांसफर मल्टी स्किल्स इन द विलेजेस सो दैट पीपल आर मल्टी स्किल्स, लेट अस ट्रांसफर द अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजीज फॉर इंटीग्रेटेड विलेज डेवलपमेंट। सो थैंक यू वेरी मच फॉर दिस सेशन। अब आपके कोई अगर प्रश्न हो तो जरा पूछिए, समय थोड़ा सा ज्यादा हो गया है, हम चाय के लिए ब्रेक करेंगे। इफ यू वॉन्ट टू आस्क एनी क्वेश्चन प्लीज। यस, एनी क्वेश्चन, एनी क्वेश्चन फ्रॉम एनी सेंटर प्लीज। यस, हेलो, माइक, हाँ माइक ऑन प्लीज, बोलिए प्लीज। हाँ सर, कैन वी आस्क फॉर द कम्युनिटी पॉलिटेक्निक एंड प्राइवेट पॉलिटेक्निक, एज रामेश्वरम इज इंटरेस्टेड टू हैव दिस स्कीम, बिकॉज वी आर रिलेटेड टू द, वी हैव गॉट वेरी पुअर विलेजेस इन सराउंडिंग ऑफ दिस रामेश्वरम इंस्टीट्यूट। ओके, फॉर द टाइम बीइंग द स्कीम व्हिच हैज बीन स्टार्टेड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया in Uttar Pradesh, it is not given to the private polytechnics, but in Jammu and Kashmir and some other states, it is given to the private polytechnics as well. But as and when the decision will be taken, your state department directorate, then some of the private institution, particularly the polytechnics, can be also given this scheme, that is community polytechnic scheme. But as far as community college scheme, that is a separate scheme. There also some of the private institutions are, so you can approach AICTE for getting the community college. That is a different scheme which has come up, which was started by UGC. Community college ke naam se Ministry of HRD ne ek alag scheme taiyar kiya hai, jo ki state governments ke jariye private institutions ko bhi diye ja rahe hain. Okay. Ji. Sir, we have one more question. Sir, do we have any solar energy development program in UP or India or eastern UP side? Yes, it is already going on. Your polytechnics at Varanasi Girls Polytechnic, Gorakhpur mein de teen polytechnics hain, and Ajamgarh or eastern UP mein Ghazipur, ye sare jo polytechnics hain, iske sath ye scheme chalti hai community polytechnic ke scheme ke jariye, jahan par wo log vocational training dete hain और भी तरह तरह के काम करते हैं। तो ऑलरेडी फाइनेंशियल सपोर्ट फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, दिस वाज स्टार्टेड बाय मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी एंड नाइटर इज अ रिसोर्स इंस्टीट्यूशन एंड थ्रू नाइटर ऑल द इंस्टीट्यूशंस आर गेटिंग मनी। ओके सर, थैंक यू। सर, वन मोर क्वेश्चन, डू एनी इंडिविजुअल पर्सन कैन हैव दिस फाइनेंशियल सपोर्ट फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया? या, इंडिविजुअल पर्सन कैन गेट सर्टेनली। If you are going to start some vocational courses, then you can get some kind of certification. And if your institution is fulfilling the criteria, then you can start the vocational courses.
And for as far as rural development is concerned, you can have a different projects. Individually, you can take up the project, any kind of project which you are interested in. Okay, sir. Thank you very much.